आते हैं अपने सब्जेक्ट्स में. टिल डेट वी हैव डिस्कस्ड, नंबर वन व्हाट इज स्ट्रक्चरल एनालिसिस, टू व्हाट इज स्ट्रक्चरल एनालिसिस टू, दैट वी हैव डिस्कस्ड इन आवर फर्स्ट क्लास. स्ट्रक्चरल एनालिसिस टू एंड व्हाट इज द प्रोसीजर, टू एनालाइज द इंडिटर्मिनेट बीम, what is the procedure to analyze the indeterminate beams, that we have discussed in detail. And I had communicated to you that we have basically two approach, we have only two approach to analyze the indeterminate type of structure, only two type of approach we have. What was that? Force method. And second one was displacement method. With the help of prop cantilever, I had tried my best to explain the procedure followed in the force and displacement methods. After that, we have discussed the force method. We have discussed the force method in detail. I have communicated to you that both method, force and displacement method, will be discussed one by one, because every approach consists of different number of methods. Seven type of method was there in which one? Force method. In the same way, slope. Displacement approach consists of 5 or 6 methods. Okay. And that will be discussed one by one. After that, consistent deformation method, it was discussed. The procedure to be followed in consistent deformation method, it was basically three. First step was find out the redundancy and select the suitable number of redundancy. First step. This was the first step. Find out the static indeterminacy and select the suitable number of redundancy. I am emphasizing suitable number, because there may be so many combinations which may not suit for the analysis purpose, that I have discussed in detail. Go and watch my lectures. After that, this was the first step. Second step, right? Release the redundancy to make primary structure. Primary structure, and calculate the deflection under the point of redundancy. Calculate the deflection deformation under the point of redundancy. That was the second. Right. Third step was, apply unit load one by one and calculate the deformation at the same point, that is redundant. And final step was prepare the compatibility equations and solve. You can solve these compatibility equations either by manual or by matrix. If you will solve the value using matrix approach, then the method is called as flexibility method.
method is called as flexibility method. And if you will solve the compatibility equations using conventional manual procedure, then that is consistent deformation. These are the two approach, two methods, consistent deformation and flexibility method. Flexibility method is the matrix method. Consistent deformation is the manual method. Each and every step are same. Each and every step in matrix and consistent deformation, both are same, nothing different. Nothing different. And I have discussed it in detail. And finally, in my last class, I have discussed the slope and deflection, calculation for slope and deflection in a flexure member, using unit load method in a graphical way. Okay. I have given you a table, which consists of basically product of integral, solution for the product of integrals. So today we will solve a question. Using both methods. We will analyze the beam using both methods, consistent deformation as well as matrix method. Complete questions, full questions karunga main, having 3 degrees of indeterminacy, and I will try my best to explain each and everything through this question, through this single question. I will try my best to explain each and every aspect of force method by solving only one question. So try to develop the concept, and follow whatever is I will start in this question, through this question. So write a question, analyze the beam shown below. This is the question. Consist of three span. This is a continuous beam. Having three span. Suppose this point is A, this is B. So AB is one span. If this is C, then BC is another span.
another segment, and if it is D, then CD, another segment of the beam. Consists of three segments. And this support, this end A, has which type of support? Fixed type of support, and remaining ends are hinged. Remaining ends are hinged. And we have to analyze. So, analyze means what we have to do? What we should do? We have to calculate all the forces. We have to calculate all the forces acting in this continuous beam. We are not able to find all forces only by using sigma fx0, sigma fy0 and sigma m equal to 0. We are not able to find all the forces. Why? Because at point A, at support A, two number of unknowns are there. What are those? Vertical reaction and moment. And I am neglecting here horizontal forces, because all loading acting in the beam is vertical, transverse. That's why we will never consider the horizontal forces in calculating the forces in beam. So two unknowns are here, vertical and moment. Similarly, at point B, vertical reaction, at C, vertical, and at D, vertical. So it consists of 2 plus 1 plus 1 plus 1 5 number of unknowns, and available equilibrium available, we have only 2, not 3, because sigma fx equal to 0, that it will be neglected. So we have only 2 number of equilibrium equations, and if we want to know all the forces, then we need 3 more additional equations, and that additional equations are called as compatibility equations. The additional equation required to solve all the forces are called as compatibility equation. And I have told you in my previous classes that structure 2 discuss only the process to write the compatibility equation, whether it is force or it is displacement method. Structure analysis deals only to write the process for compatibility equations. How to write the process to write the compatibility equation? That is structure analysis 2. So here we will make compatibility equation, and with the help of that compatibility equation, we will find the forces, and after that we will use equilibrium equations to find other forces also. If in this question, out of 5 forces, if 3 forces are known to us, then calculation for remaining forces, it will be very simple. With the help of equilibrium equation, we can calculate, provided we know any three forces acting in this beam. ठीक है? So analyze means हम करेंगे. First is calculate all support reaction. Our objective, calculate all support reactions. Second, plot bending moment diagram, and third, plot SFT. That will do in analysis. And we will do this method using force
फोर्स मेथड, यूजिंग फोर्स मेथड. सो दिस बीम हैज स्टैटिक इंडिटरमिनेंसी हाउ मेनी? फाइव. टोटल नंबर ऑफ अननोन्स माइनस टू इक्वल्स टू थ्री. सो नंबर ऑफ रिडंडेंस टू बी टेकन, नंबर ऑफ रिडंडेंस टू बी टेकन हाउ मेनी? सेम एज डिटर्मिनेंसी, थ्री. इट मीन्स वी नीड थ्री मोर इक्वेशंस, वी नीड थ्री मोर इक्वेशंस. सो व्हाट विल बी दैट? कौन कौन से हम इसको ले सकते हैं? What are those possibility to select the redundant? What are those possibility to select the redundant? Out of VA, MA, VB, VC, VD. Out of these five. What will be the which one we should select as redundant? Which one we select as redundant? Because we have option. We have to select any three out of these five available forces. So in my first lecture, first class, it was discussed in detail. Go and watch that first lecture. What was the essential conditions to be taken while selecting the redundant? And in conclusion, I will tell you that we should select the redundant. We should select the redundant in such a manner which makes the stable structure, first thing, first essential thing, make the stable structure, and second one, easiness in calculating the deflections. These was the two conditions, basic two conditions while selecting the number of redundant. And it was also communicated to you that apart from these redundants, you can also split this continuous beam. You can also break this beam using moments. Using moments, MB, this will be MC. If we are able to release this moment kya hai? This is the bonding between BA part and BC part. This is the bending moment. Kya hai? What is the moment? Moment is the resistance against bending. Moment is resistance again bending. That's why this force, internal force, acts like as a cohesive force. If we apply more than MB at this joint, then it will collapse. It will break. If you will apply more moment as compared to capacity at that joint. So this procedure does not have
redundants VB, VC, VD. No need to calculate, no need to select these redundant. Case 1, case 2, case 3. Three cases were discussed. Yaad aa raha hai? Three cases were discussed. एक में लिया था मैंने मोमेंट लिया था, इन दो को ले लिया था, इन दो को लिया था मोमेंट ले लिया था, ठीक है ना, ये हमने डिस्कस कर चुके हैं। और केस थर्ड बताया था कि ये एडिशनल है, एंड दैट प्रोसीजर विल बी अडॉप्टेड फॉर कंटिन्यूअस टाइप ऑफ बीम, दैट प्रोसीजर विल बी अडॉप्टेड फॉर कंटिन्यूअस टाइप ऑफ बीम बिकॉज कैलकुलेशन विल सिंपल, बिकॉज कैलकुलेशन विल सिंपल. If we have to analyze this type of beam, only this type of beam, no need to take the moment, no need to release the moment at the end. Do by taking any one of the redundants, no problem. Okay. But another example, yeah, loading, take another any type of any number of redundants, either this one support vertical, a vertical moment, adopt any type of redundant. But if continuous beam is there, then moment MB, MC, if we select these MB and MC as redundant, then it will be simple. And this could be, so we will start this course, we will start this solving this question using MA, MB and C as a redundant, as a redundant. So number of redundants to be taken, and these are, let X1 equals to M1, XA equals to MA, X2 equals to MB, X3 equals to MC. We know very well that moment at point D, it will be zero because it is a hinge. Moment at point D will be zero because it is a hinge. But it will not be zero at point A, at point B, at point C. At point B, algebraic sum will be zero. But it will have left side of moment, it will have left side of moment, it will have right side of moment. Of course, algebraic sum will be zero at point B. Algebraic sum will be zero. But it will not be zero for left part or right part. It consists of moment. कोई आपसे पूछे what is the value of the moment at point B? So your answer will be zero because it is a hinge. But it does not means that left part of moment and right part of moment is zero. It doesn't mean. Moment, value of moment at point B means algebraic sum of moment of left and right is zero. Similarly, at point C also, algebraic sum of moment of left side of beam and right side of beam is zero. Remember it. Always remember. If there is hinge in continuous beam, it means it will have the moment of left side and right side, and for equilibrium purpose, for static purpose, both will have same value in opposite sign. If anyone will be in clockwise, then other will be anti-clockwise. If left is anti-clock, then right must have anti-clockwise to make the static condition. So finally, we have selected the number of redundant, and we will proceed. So the first step is to make primary structure. So after releasing the redundant at point A, इसे हम क्या release कर रहे हैं, which type of force we are releasing? Moment. Then support A will act as a hinge. Clear to everybody? Clear na? Support A will be treated as hinge. Okay. Support A will be treated as hinge because the moment degree of freedom has been added. Here degree of freedom is 0, but here degree of freedom will be 2.
degree of freedom will be 1, degree of freedom will be 1 and 1 for moment. At point B, kya hoga? What will happen? It will split into separate part. It will split into separate. It will split into separate part. Because moment has been released. Moment, value of moment is zero. Value of moment is zero. So, and similarly at point C, सिमिलरली एट पॉइंट सी हिंस और यहां पे तो था ही. सो इन प्राइमरी स्ट्रक्चर फोर्सेस को हमने क्या क्या किया है? वैल्यू ऑफ फोर्सेस एम ए इक्वल टू जीरो, एम बी इक्वल टू जीरो और एम सी इक्वल टू जीरो, ये हमने किया. प्राइमरी स्ट्रक्चर इज अ स्ट्रक्चर विच कंसिस्ट ऑफ दिस वे. इन फोर्सेस को हमने जीरो कर दिया. होगा नहीं जीरो, इट विल नॉट बी जीरो, बट वी मेड अ स्ट्रक्चर इन सच अ मैनर व्हिच कंसिस्ट ऑफ जीरो वैल्यू, व्हिच कंसिस्ट ऑफ जीरो वैल्यू. अब कैसे कर सकते हैं उसको? कैसे करेंगे? तभी करेंगे जब उसको सपोर्ट वपोर्ट हटा देंगे हम, तभी कर पाएंगे. ऐसे थोड़ी कर पाएंगे, ठीक है ना? तो जब ये करेंगे तभी अपने आप जीरो हो जाएगा. अगर ये हम ऐसी प्रोविजन ऐसी व्यवस्था कर दें तो ये क्या हो जाएगा? अपने आप अचीव हो जाएगा. अगर यहाँ पे ए पॉइंट पे अगर हम हिंज रख दें तो एम ए हो जाएगा क्या जीरो? अपने आप जीरो हो जाएगा, ठीक है? उसके लिए कोई और इंजेक्शन थोड़ी लगानी है कि इंजेक्शन लगाया और मोमेंट जीरो किया हमने. क्या करना पड़ेगा? इंजेक्शन क्या है? प्रोवाइड हिंज. सिमिलरली मोमेंट एट पॉइंट बी, व्हाट विल द प्रोसीजर टू रिलीज द मोमेंट एट पॉइंट बी? सिंपली स्प्लिट इट, स्प्लिट इन टू सेपरेट पार्ट एंड प्रोवाइड द हिंज. By doing this, release moment will be released at point B. Similarly here, कैसे हम यहाँ पे इसको जीरो करें? कैसे इसको जीरो करें? स्प्लिट कर वहां पे कट करके, स्प्लिट करके हिंज लगा दो. ओके, क्लियर? आगे चले. एक्सटर्नल लोडिंग, एक्सटर्नल लोडिंग में हम कुछ करते नहीं, एज इट इज सेम है ना? तो जैसा है वैसा ही एक्सटर्नल लोडिंग आ गया. यूडीएल एंड पॉइंट लोड. सो दिस इज द प्राइमरी स्ट्रक्चर. दिस इज द प्राइमरी स्ट्रक्चर. आई थिंक इट विल बी वेरी मच क्लियर टू ऑल ऑफ यू. इज इट क्लियर? एनी डाउट? इफ एनीबडी हैव एनी डाउट ही कैन आस्क. चीजें क्लियर करते हुए चलें, अदरवाइज आगे बहुत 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 बिग प्रॉब्लम होगी एंड यू विल नॉट बी एबल टू सॉल्व बाय योर ओन. यू नीड सम हेल्प एंड आई एम हियर ओनली टू हेल्प यू, ओनली टू हेल्प यू. करना आप ही को. ओके, सो आफ्टर रिलीजिंग द फोर्सेस at the joint, at the joint, at the support, this structure becomes determinate structure. This structure becomes determinate. If you compare the indeterminacy, static indeterminacy, if you compare the static indeterminacy of this primary, then it will be zero and it has three. Has mein indeterminacy, dekhe. This one part, it is determinate. It is determinate. Horizontal to lete nahi hum. Do vertical yahan pe, wahan pe. टू अननोन्स टू इक्विलिब्रियम इक्वेशन इसमें आए. टू अननोन्स टू इक्विलिब्रियम इक्वेशन, टू अननोन टू इक्विलिब्रियम इक्वेशन. इट मीन्स इट इज अ डिटर्मिनेट स्ट्रक्चर. प्राइमरी स्ट्रक्चर इज अ डिटर्मिनेट स्ट्रक्चर ऑलवेज, ऑलवेज है ना? इट इज अ गिवन, इट इज प्राइमरी स्ट्रक्चर. एंड वी नो वेरी वेल दैट इफ द लोड इज देयर in any structure, then it will deform as per the magnitude of load, as per the magnitude of the load. So it will deform, it will deform in this manner, in this manner, in this manner.
it may deform in this manner. So what type of deflection deformation we have to calculate, we will use in writing the compatibility equation, it has been explained to you. कौन-कौन से deformation हमें calculate करना है, पहले तो ये चीज आप देखें कि करना कहाँ पे, what are those points where the deflection has to be determined. So the points are those, कौन से points हैं, what are those points जहां पर redundant लग रहा है वही है, जहां पे लग रहा है वही redundant है, उसी point को आप देखो. तो यहां पे आप देख रहे हो ये क्या है, moment, पहला redundant के first one redundant is moment m है. यहां पे आ जाओ देखो क्या है ये rotation, moment means rotation, it means this value you have to find. सपोज दिस इज थीटा ए, आपको मैंने बताया था राइट इट एज वन, एक्स वन मीन्स वन नोड वन, एम बी मीन्स टू, ए मीन्स थ्री, मीन्स ए इक्वल टू वन, बी इक्वल टू टू, सी इक्वल टू थ्री. नोड ए बी सी विल बी ट्रीटेड एज नोड वन टू एंड थ्री रिस्पेक्टिवली, राइट. दिस थीटा वन इन मैट्रिक्स मैथड इट वॉज रिटेन एज डी वन, in matrix method it was written as d1, it was written as d1, same thing was denoted as d1. Similarly what we have to calculate next, is pe aao b point pe mb ko release kiya gaya hai, mb ko release kiya gaya hai, it means ki b point pe bending, we have to calculate the resulting bending at point B. So resulted bending kitni hai, this value bend, final bend, this is the final bend hai ya nahi, this is the final bend, pehle straight tha, इसकी वजह से बेंडिंग होने की वजह से इधर गया, दिस इज द फाइनल बेंडिंग. सो दैट वैल्यू इज विच वन, क्या लिखूं मैं इसको, राइट इज डी टू, नो प्रॉब्लम, राइट इज एज डी टू. सिमिलरली आगे का आपको पता ही चल गया होगा, व्हाट वी शुड डू, so we will calculate d1 d2 d3 by the method which has been explained in our last class. Clear? After this step what was the next step, we have to apply unit load one by one, right. So three separate figures will be here. One figure will be for MA equals to 1, another for MB equals to 1, and another will be for MC equals to 1. Three separate figures. So let us make that figure. So this is for 1, this is for MA equals to 1. We will make another figure for MB equals to 1, and we will make further another diagram for MC equals to 1, right. इसी के नीचे बिल्कुल same procedure you should follow. Do not make this figure सेपरेटली, ऐसा नहीं है कि यहां पे बनाया दूसरा वहां पे तीसरा वहां पे, एक के नीचे एक. इस क्वेश्चन के थ्रू
मैं आपको सारी वो सारी प्रोसीजर वो सारे स्टेप्स बताना चाहता हूं जो आपको फॉलो करने हैं। कहां पे फिगर बनाने हैं, किस स्टेप के बाद कौन सा स्टेप लिखना है, सारा कुछ आपको सीखना है, सारा कुछ सीखना है। और वही चीज आपको आगे फॉलो करनी है। जब नंबर ऑफ क्वेश्चंस आप लगा लोगे उस समय पे मैं आपको फिर कहूंगा कि अपना खुद डेवलप कर लो, तब मैं कहूंगा अपना खुद डेवलप करो, तब फॉलो करने की जरूरत नहीं है, बट पहले उसको करो, इतना पहले करो, एसेंशियल जो मिनिमम चीज है पहले वो अचीव करो, इसके बाद डेवलप करो, ठीक है। पहले ही मत डेवलप करने शुरू कर देना, पहले डेवलप करना शुरू कर दोगे तो फिर गड़बड़ हो जाएगी। पहले ABCD लिखना सीख लो, ABCD लिखने से ABCD की जानकारी से पहले ही कोई अगर हम बोलना शुरू कर दें अंग्रेजी तो बोल पाएंगे क्या, पहले अल्फाबेट सीख लो। सो द रिलीज स्ट्रक्चर विल बी सेम, यहां पे उसको बना ले, इन दिस थ्री डायग्राम देयर विल नॉट बी एनी एक्सटर्नल लोडिंग, देयर विल नॉट बी एनी एक्सटर्नल लोडिंग, देयर विल नॉट बी एनी एक्सटर्नल लोडिंग। दिस टाइप ऑफ लोड विल बी देयर ओनली दिस वन MA=1। इसमें क्या होगा, MB=2, एंड इन दिस ओनली MC=1। This type of load will be there. So we will apply. Where is A? This. So we will make. We will apply this value MB=1. Clear? यहाँ पे क्या करना होगा? कैसा load होगा? Which one? Which type of load will be there? MB. B is in. कैसा करें? कुछ ऐसा ही करें क्या? Is it clear? But we will apply the same value of unit as the nature of redundant. भाई जिस तरीके का redundant होगा वही वैसा ही तो हम लगाएंगे, तो यहां पर nature कैसा है, इस तरीके का है। Left is the combination of, what is this, is the combination of left moment and right moment, तो वैसा ही लगाएंगे unit load. Unit load हम वैसा ही लगाएंगे जैसा हमारा nature था redundants का। Is it clear to all of you? आगे का समझ में आ गया होगा क्या करना है हमें C पॉइंट पे, ऐसे ही क्लियर साफ सुथरा बनाए, मेक दिस डायग्राम इन ए वेरी नीट एंड क्लीन मैनर। What will be the deflection which will be used while making the compatibility equation? We can mention here. So this beam will deflect. कैसे deflect होगी? सभी लोग यहां पर concentrate करें, सभी लोग concentrate करें। पहले यहां पर क्या था, एक beam in the given beam, one beam was there, here three separate beam is there and loading is applied, loading has been applied in first part only, loading has been applied in first part only, then deflection kisme hoga
फर्स्ट पार्ट में ही होगा। इट्स वेरी सिंपल, मैं जिसमें जिस पार्ट में लोड लगाओगे उसी में आएगा, इसमें थोड़ी आएगा। क्लियर टू एवरीबॉडी? इसमें थोड़ी आएगा। सो इट विल डिफ्लेक्ट इन दिस मैनर एंड रिमेनिंग इज विल बी सेम, रिमेनिंग विल बी सेम। एंड इसमें देख लें, पहले इसमें किस पार्ट में लगाया जा रहा है लोड? फर्स्ट और सेकंड में, दोनों में लग रहा है ना? ऐसा थोड़ी केवल एक में लग रहा है, इसमें भी लग रहा है, इसमें लग रहा है क्लॉकवाइज। वी आर अप्लाइंग द क्लॉकवाइज मोमेंट एंड इन दिस सेगमेंट वी आर गोइंग टू अप्लाई एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट। सो बोथ सेगमेंट दिस, बोथ दिस टू सेगमेंट कंसिस्ट ऑफ लोड्स, ठीक है? एंड दैट्स व्हाई बोथ सेगमेंट विल डिफॉर्म एंड इट विल डिफॉर्म, दे विल डिफॉर्म सेपरेटली इन दिस मैनर, दे विल डिफॉर्म सेपरेटली इन दिस मैनर। इज इट क्लियर? एंड रिमेनिंग पार्ट इट विल बी क्या होगा? रिमेन सेम, जीरो, नो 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 डिफॉर्मेशन, बिकॉज नो लोड, नो लोड, नो नो डिफॉर्मेशन, वेरी सिंपल। सिमिलरली फॉर दिस केस विच वन सेगमेंट विल हैव डिफ्लेक्शन डिफॉर्मेशन? ओनली सेकेंड एंड थर्ड। दिस सेगमेंट विल, दिस सेगमेंट विल नॉट हैव एनी डिफॉर्मेशन, दिस सेगमेंट, दिस पार्ट ऑफ द बीम विल नॉट हैव एनी टाइप ऑफ डिफॉर्मेशन। क्लियर? सो मेक द मेक डिफॉर्मेशन इन दिस मैनर। आफ्टर मेकिंग दिस डिफॉर्मेशंस द नेक्स्ट स्टेप टू बी फॉलोड बाय यू विल बी मेंशनिंग द डिफ्लेक्शन विथ प्रॉपर नोटेशन, विथ प्रॉपर नोटेशन। सो हियर, हियर कैसा? यहां पे तो रोटेशन है। सो दिस वन वी विल मेंशन इट एज डेल वन वन, डेल वन वन मीन्स फर्स्ट लेटर इज, है ना, किस जगह पे लग रहा है? वन पे लग रहा है, वन इज ए, नोड वन पे लग रहा है। किसकी वजह से लग रहा है? ये यही हमारा x1 है, ये हमारा x2 है, दिस वन इज x3। क्लियर? ये अनदर इस टाइप की बेंडिंग, रिजल्टेड बेंडिंग कितना होगा? दिस, यही तो है। दिस विल बी डेल, हियर कुछ है क्या? ये इट इज जीरो, बट व्हाट विल बी द डेल? थ्री वन। इज इट क्लियर? सो टू टाइप ऑफ, टू पैरामीटर वी हैव टू कैलकुलेट, डेल वन वन एंड डेल टू वन, दैट वी हैव टू कैलकुलेट। दिस विल बी जीरो, नो नीड टू कैलकुलेट। क्लियर? इन द सेम मैनर वी विल डू इन दिस सेगमेंट ऑल्सो। पार्डन, किसका बेटा? सर ये जीरो में, हाँ डेल थ्री वन बोलो ना, डेल थ्री थोड़ी ना, डेल थ्री वन इट इज जीरो बिकॉज देर इज नो बेंडिंग, इट इज जीरो बिकॉज देर इज नो बेंडिंग। दिस इज नॉट जीरो बिकॉज सेकेंड पार्ट इज स्ट्रेट एंड दिस सेगमेंट इज इट्स शेप इज कर्वेचर, ठीक है ना? तो यहां पे कुछ एंगल होगा ना, यहां पे एंगल कितना है जो पहले था 180, तो इसलिए जीरो, ठीक?
यहां पर देखें, यहां पे तो हियर इट विल रोटेशन एंड सिंबल विल बी डेल राइट 1 2 जीरो जीरो नहीं होगा, इट विल हैव वैल्यू एंड हियर यही वैल्यू होगी डेल 2 2 एंड हियर डेल 3 2 वेरी मच क्लियर टू ऑल ऑफ यू, इट शुड बी हियर। कुछ है क्या यहां पर डिफॉर्मेशन? नहीं है तो वी विल राइट एज डेल 1 3। अच्छा ये होना भी चाहिए था क्या? जीरो होना भी चाहिए था क्या? कैसे? आई हैव एक्सप्लेन दिस इन लास्ट क्लास, रिमेंबर रिमेंबर दैट मैक्सवेल थ्योरम, मैक्सवेल थ्योरम, लुक एट हियर 3 1 इफ डेल एफ डेल 3 1 इज जीरो देन इट मीन्स डेल 1 3 विल ऑल्सो बी जीरो। यू कैन वेरीफाई फ्रॉम हियर, यू कैन वेरीफाई दिस फ्रॉम हियर, यू कैन वेरीफाई द मैक्सवेल थ्योरम फ्रॉम हियर। क्लियर? तो मैक्सवेल ने ये इसको पहले मैथमेटिशियन नॉट वॉज द इंजीनियर नहीं थे, मैथमेटिशियन, बट दैट इज अप्लाइड हियर। तो यहीं से पहले मैथमेटिक्स आया फिर इसके बाद एक्सपेरिमेंट किया गया तो वही मिला। सो और यहां पे दिस वैल्यू इज डेल 2 3 एंड हियर डेल डेल 3 3। After making this tree diagram, we can have some idea using Maxwell's reciprocal theorem. So right here using Maxwell's reciprocal theorem, using Maxwell's reciprocal theorem, del 1 1 कुछ नहीं, del 2 1 will equal to be del 1 2, so right here del 2 1 will equal to be del 1 2. If we have the value of del 2 1, then there is no need to calculate the value of del 1 2, it will be the wastage of time. Clear? सेकेंड इधर से मैं डेल 3 1 इट विल बी डेल 1 3। क्लियर? नेक्स्ट डेल 1 2 हो ही गया, डेल 2 2 नो नीड, डेल 3 3 डेल 3 2 इक्वल्स टू डेल 1 3। आगे सारी वही चीजें, डेल 1 3 3 1 कर ही चुके हैं, वी हैव रिटन डेल 2 3 अभी अभी लिखा हमने, डेल 3 3 मतलब ही नहीं है। सो ये वाली वैल्यू और ये वाली वैल्यू बराबर हो गई, ये वाली वैल्यू 2 3 और कहां पे? वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द ग्राफिकल मेथड टू कैलकुलेट स्लोप एंड डिफ्लेक्शन इन अ फ्लेक्सर मेंबर।
वी हैव डिस्कस इट, डिस्कस किया था ना. हाउ मेनी ऑफ यू आर कमिंग इन फर्स्ट टाइम? हाउ मेनी ऑफ यू? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. आप सभी को लिए मेरे जितने भी लेक्चर्स से पहले हुए हैं, तीन लेक्चर्स हुए हैं मेरे, और तीनों लेक्चर्स दो दो घंटे से कम नहीं हुए हैं. सारा मटेरियल उसमें है, कैटलैम में है, उसको आप जाइए और सुनिए, स्किप मत करिएगा, क्योंकि जो चीज़ मैंने इससे पहले बताई है वो आपको कहीं बुक्स में नहीं मिलने वाला. बुक में मिलेगा, बट एक चीज़ यहाँ पे, दूसरा चीज़ वहाँ पे, तीसरा चीज़ वहाँ पे, कितनी बुक्स पढ़ोगे आप? वो सारी चीज़ पहले पढ़ लो, इसके बाद बुक आप रिफ़र करेंगे तब उसका आउटपुट ज़्यादा अच्छा होगा. एक साथ चीज़ें आप लिंक नहीं कर पाएंगे, बहुत सब हैपजार्ड वे में, कोई इधर, कोई उधर, कोई उधर, कोई उधर, सब इस तरीके से. आपको मैं सीक्रेट बता चुका हूँ स्ट्रक्चर का. व्हाट इज़ द सीक्रेट ऑफ स्ट्रक्चर एनालिसिस? व्हाट इज द सीक्रेट? डेवलप योर कॉन्सेप्ट, ट्राई टू डेवलप योर कॉन्सेप्ट, दिस इज द सीक्रेट. ट्राई टू डेवलप योर कॉन्सेप्ट, डू नॉट फॉलो एनी मैथड मैंसन इन द बुक. ट्राई टू डेवलप योर मैथड, योर ओन मैथड. Until unless you are not in the habit of developing that tricks, that method, you will not be comfortable in this subject. You will not comfortable in this subject. That is the secret. You have to develop your own tricks, your own tactics to solve the questions. That you have to develop by your own. This is the secret and it's a essential. जो लोग नहीं करते हैं इसको, कंफर्टेबल नहीं होते हैं, नहीं होते. एंड दिस प्रोसेस रिक्वायर्स द टाइम, रिक्वायर्स द एफर्ट. ये ऐसा नहीं है कि बस सोच लिया और हो गया. इट विल रिक्वायर मच मोर टाइम. सो यू हैव टू डिवोट द सफिशेंट टाइम फॉर दिस पर्पस एंड डेवलप, एंड डेफिनेटली एंड यू विल बी इन द प्रोसेस ऑफ डेवलपिंग द tricks, the concept, you will be, your output will be very good. आपका interest अपने आप develop होगा, अपने आप आप book पढ़ोगे, किसी कहने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि आप ये particular book पढ़ो. ये नहीं कि मैं कह रहा हूँ सी एस रेड्डी बुक अच्छा है, गए सी एस रेड्डी की पढ़ें, बी सी प्रीमियम पढ़ें, डब्ल्यू सी वांग पढ़ें. अरे बुक्स तो बहुत अच्छा अच्छा है, आपको पहले अंडरस्टैंडिंग डेवलप करो उसको पढ़ने के लिए, तब फायदा होगा. ओके, सो वापस आते हैं अपने सब्जेक्ट्स में. टिल डेट वी हैव डिस्कस्ड, टिल डेट वी हैव डिस्कस्ड नंबर वन, व्हाट इज स्ट्रक्चरल एनालिसिस. टू, व्हाट इज स्ट्रक्चरल एनालिसिस टू, दैट वी हैव डिस्कस्ड इन आवर फर्स्ट क्लास. स्ट्रक्चरल एनालिसिस टू, एंड व्हाट इज द प्रोसीजर, व्हाट इज द प्रोसीजर to analyze the indeterminate beam. What is the procedure to analyze the indeterminate beams? That we have discussed in detail. And I had communicated to you that we have basically two approach. We have only two approach to analyze the indeterminate type of structure. Only two type of approach we have. What was that? Force method, and second one was displacement method. With the help of prop cantilever, I had tried my best to explain the procedure followed in the force and displacement methods. After that, we have discussed the force method. We have discussed the force method in detail. I have communicated to you that both method, force and displacement method, will be discussed one by one, because every approach consists of different number of methods. Seven type of methods was there in which one?
फोर्स मेथड है ना. इन द सेम वे स्लोप, इन द सेम वे डिस्प्लेसमेंट अप्रोच कंसिस्ट ऑफ 5 or 6 मेथड्स. ठीक है, एंड दैट विल बी डिस्कस वन बाय वन. आफ्टर दैट कंसिस्टेंट डिफॉर्मेशन मेथड इट वॉज डिस्कस. कंसिस्टेंट डिफॉर्मेशन मेथड इट वॉज डिस्कस. द प्रोसीजर टू बी फॉलोड इन कंसिस्टेंट डिफॉर्मेशन मेथड इट वॉज बेसिकली 3. फर्स्ट स्टेप वॉज फाइंड आउट द रिडंडेंसी एंड सेलेक्ट द सुटेबल नंबर ऑफ रिडंडेंट. फर्स्ट स्टेप, दिस वॉज द फर्स्ट स्टेप. फाइंड आउट द स्टैटिक इंडिटरमिनेंसी एंड सेलेक्ट द सुटेबल नंबर ऑफ रिडंडेंट. सुटेबल नंबर ऑफ रिडंडेंट, आई एम एम्फसाइजिंग सुटेबल नंबर, बिकॉज देयर मे बी सो मेनी कॉम्बिनेशन व्हिच मे नॉट सूट फॉर द एनालिसिस पर्पज, दैट आई हैव डिस्कस्ड इन डिटेल. Go and watch my lectures. After that, this was the first step. Second step, right? Release the redundancies to make primary structure. Release the redundancies to make the primary structure and calculate the deflection under the point of redundancy. Calculate the deflection deformation under the point of redundant. That was the second. Right? Third step was apply unit load one by one. Apply unit load one by one and calculate the deformation at the same point, that is redundant. And final step was prepare compatibility equations. Prepare the compatibility equations and solve. You can solve these compatibility equation either by manual or by matrix. If you will solve the value using matrix approach, then the method is called as flexibility method. And if you will solve the compatibility equations using conventional manual procedure, then that is consistent deformation. These are the two methods, consistent deformation and flexibility method. Flexibility method is the matrix method. Consistent deformation is the manual method. Each and every step are same. Each and every step in matrix and consistent deformation, both are same. Nothing different. And I have discussed it in detail. And finally, in my last class, I have discussed the slope and deflection, calculation for slope and deflection in a flexure member using unit load method in a graphical way. Okay. I have given you a table, which consists of basically product of integral, solution for the product of integrals. So today we will solve a question using both methods. We will analyze the beam using both methods, consistent deformation as well as matrix method. Complete questions, full questions karunga main, having 3 degree of indeterminacy.
and I will try my best to explain each and everything through this question, through this single question. I will try my best to explain each and every aspect of force method by solving only one question. So try to develop the concept, try to develop the concept and follow whatever is I will start in this question, through this question. So write a question, analyze the beam, analyze the beam shown below. This is the question. Consist of three span. This is a continuous beam. This is the continuous beam having three span. Suppose this point is A, this is B. So AB is one span. If this is C, then BC is another span, another segment. And if it is D, then CD, another segment of the beam. Consists of three segments. And this support, this end A, has which type of support? Fixed type of support, and remaining ends are hinged. Remaining ends are hinged. And we have to analyze. So, analyze means what we have to do, what we should do? We have to calculate all the forces acting in this continuous beam. We are not able to find all forces only by using sigma fx0, sigma fy0 and sigma m equal to 0. We are not able to find all the forces. Why? Because at point A, at support A, two number of unknowns are there. What are those? Vertical reaction and moment. And I am neglecting here horizontal forces, because all loading acting in the beam is vertical, transverse. That's why we will never consider the horizontal forces in calculating the forces in beam. So two unknowns are here. Vertical and moment. Similarly, at point B, vertical reaction, at C, vertical, and at D, vertical.
So it consists of 2 plus 1 plus 1 plus 1, 5. 5 number of unknowns. 5, it consists of 5 number of unknowns. And available equilibrium available, we have only 2, not 3. Because sigma fx equal to 0, that it will be neglected. So we have only 2 number of equilibrium equations. And if we want to know all the forces, if we want to know all the forces, then we need 3 more additional equations, and that additional equations are called as compatibility equations. Compatibility. The additional equation required to solve all the forces are called as compatibility equation. And I have told you in my previous classes that structure 2 discuss only the process to write the compatibility equation, whether it is force or it is displacement method. Structural analysis deals only to write the process for compatibility equations. How to write the process to write the compatibility equation, that is structural analysis 2. That is structural analysis 2. So here we will make compatibility equation. We will make compatibility equation, and with the help of that compatibility equation, we will find the forces. We will find the forces, and after that we will use equilibrium equations to find other forces also. If in this question, out of 5 forces, if 3 forces are known to us, if 3 forces are known to us, then calculation for other remaining forces, calculation for remaining forces, it is very simple. It will be very simple. With the help of equilibrium equation, we can calculate, provided we know any 3 forces acting in this beam. ठीक है. So analyze means हम करेंगे. First is calculate all support reaction. Our objective, calculate all support reactions. Second, plot bending moment diagram. Plot bending moment diagram. And third, plot SFT. That will do in analysis. And we will do this work using force method. We will do this method using force method. So this beam has static indeterminacy. How many? 5. Total number of unknowns minus 2 equals to 3. So number of redundants to be taken. How many? Same as indeterminacy, 3. That means we need 3 more equations. So what will be that? कौन कौन से हम उसको ले सकते हैं? What are those possibility to select the redundant? Out of VA, MA, VB, VC, VD. Out of these five, what will be the which one we should select as redundant? Because we have
here we have option. We have to select any three out of these five available forces. So in my first lecture, first class, it was discussed in detail. Go and watch that first lecture. What was the essential conditions to be taken while selecting the redundant? And I will tell you that we should select the redundant. We should select the redundant in such a manner which makes the stable structure. First essential thing, make the stable structure, and second one, easiness in calculating the deflectors. These was the two conditions, basic two conditions while selecting the number of redundant. And it was also communicated to you that apart from these redundants, you can also split this continuous beam. Break this beam using moments. Using moments, MB, this will be MC. If we are able to release this moment, kya? This is the bonding between BA part and BC part. This is the bonding. Moment kya? What is the moment? Moment is the resistance against bending. That's why this force, internal force, acts like as a cohesive force. If we apply more than MB at this joint, then it will collapse. It will break. If you will apply more moment as compared to capacity at that joint. So this procedure does not have redundancy VB, VC, VD. No need to calculate, no need to select these redundant. Case 1, case 2, case 3. Three cases were discussed. याद आ रहा है? थ्री केसेस वर डिस्कस्ड. एक में लिया था मैंने मोमेंट लिया था, इन दो को ले लिया था, इन दो के लिया था मोमेंट ले लिया था, ठीक है ना? ये हमने डिस्कस कर चुके हैं. और केस थर्ड बताया था कि ये एडिशनल है, एंड दैट प्रोसीजर विल बी अडॉप्टेड फॉर कंटिन्यूअस टाइप ऑफ बीम. बिकॉज कैलकुलेशन विल सिंपल. If we have to analyze this type of beam, only this type of beam, no need to take the moment, no need to release the moment at the end. Do by taking any one of the redundants, no problem. Okay. But another example, loading. Take any number of redundants. Either this one support vertical, a vertical moment. Adopt any type of redundant. But if continuous beam is there, then moment MB, MC. If we select these MB and MC as redundant, then it will be simple. And isko bhi. So we will start this course. We will start this solving this question using MA, MB, MC as a redundant.
as a redundant. So number of redundants to be taken, and these are, let x1 equals to m1, xa equals to ma, x2 equals to mb, x3 equals to mc. We know very well that moment at point D, it will be zero because it is a hinge. Moment at point D will be zero because it is a hinge. But it will not be zero at point A, at point B, at point C. At point B, algebraic sum will be zero, but it will have left side of moment, it will have left side of moment, it will have right side of moment. Of course, algebraic sum will be zero at point B. Algebraic sum will be zero, but it will not be zero for left part or right part. It consists of moment. कोई आपसे पूछे what is the value of the moment at point B, so your answer will be zero because it is a hinge. But it does not means that left part of moment and right part of moment is zero. It doesn't mean moment, value of moment at point B means algebraic sum of moment of left and right is zero. Similarly at point C also, algebraic sum of moment of left side of beam and right side of beam is zero. Remember it. Always remember. If there is hinge in continuous beam, it means it will have the moment of left side and right side, and for equilibrium purpose, for static purpose, both will have same value in opposite sign. If anyone will be in clockwise, then other will be anti-clockwise. If left is anti-clock, then right must have anti-clockwise to make the static condition. So finally we have selected the number of redundant. And we will proceed. So the first step is to make primary structure. So after releasing the redundant at point A, इसे हम क्या release कर रहे हैं, which type of force we are releasing? Moment. Then support A will act as a hinge. Clear to everybody? Clear na? Support A will be treated as hinge. Okay. Support A will be treated as hinge because the moment, degree of freedom has been added. Here degree of freedom is 0, but here degree of freedom will be 2. Degree of freedom will be 1. Degree of freedom will be 1 and 1 for moment. At point B, kya hoga? What will happen? It will split into separate part. Because moment has been released. Moment, value of moment is zero. So, and similarly at point C, hence, और यहाँ पे तो था ही. So in primary structure, forces को हमने क्या क्या किया है? Value of forces, MA equals to 0, MB equals to 0 और MC equals to 0. ये हमने किया. Primary structure is a structure which consists of this way. इन forces को हमने 0 कर दिया. होगा नहीं 0, it will not be 0, but we made a structure in such a manner which consists of zero value. अब कैसे कर सकते हैं उसको? कैसे करेंगे? तभी करेंगे जब उसको सपोर्ट वपोर्ट हटा देंगे हम, तभी कर पाएंगे. ऐसे थोड़ी कर पाएंगे, ठीक है ना? तो जब ये करेंगे तब अपने आप जीरो हो जाएगा. अगर ये हम ऐसी प्रोविजन, ऐसी व्यवस्था कर दें तो ये क्या हो जाएगा? अपने आप अचीव हो जाएगा.
अगर यहाँ पे ए पॉइंट पे अगर हम हिंज रख दें तो एम ए हो जाएगा क्या जीरो, अपने आप जीरो हो जाएगा, ठीक है। उसके लिए कोई और इंजेक्शन थोड़ी लगा नहीं कि इंजेक्शन लगाया और मोमेंट जीरो किया हमने, क्या करना पड़ेगा, इंजेक्शन क्या है, प्रोवाइड हिंज। सिमिलरली मोमेंट एट पॉइंट बी, व्हाट विल द प्रोसीजर टू रिलीज द मोमेंट एट पॉइंट बी, सिंपली स्प्लिट इट, स्प्लिट इन टू सेपरेट पार्ट एंड प्रोवाइड द हिंज। बाय डूइंग दिस रिलीज मोमेंट विल बी रिलीज्ड एट पॉइंट बी। सिमिलरली हियर कैसे हम यहां पे इसको जीरो करें, कैसे इसको जीरो करें, स्प्लिट कर वहां पे कट करके स्प्लिट करके हिंज लगा दो। ओके क्लियर, आगे चले। एक्सटर्नल लोडिंग, एक्सटर्नल लोडिंग में हम कुछ करते नहीं, एज इट इज सेम है ना, तो जैसा है वैसा ही एक्सटर्नल लोडिंग आ गया। यूडीएल एंड पॉइंट लोड, सो दिस इज द प्राइमरी स्ट्रक्चर, दिस इज द प्राइमरी स्ट्रक्चर। आई थिंक इट विल बी वेरी मच क्लियर टू ऑल ऑफ यू, इज इट क्लियर, एनी डाउट, एनीबडी हैव एनी डाउट, ही कैन आस्क। चीजें क्लियर करते हुए चलें, अदरवाइज आगे बहुत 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 बिग प्रॉब्लम होगी एंड यू विल नॉट बी एबल टू सॉल्व बाय योर ओन, यू नीड सम हेल्प एंड आई एम हियर ओनली टू हेल्प यू, ओनली टू हेल्प यू, करना आप ही को है। ओके सो आफ्टर रिलीजिंग द फोर्सेस एट द ज्वाइंट, एट द ज्वाइंट एट द सपोर्ट, दिस स्ट्रक्चर बिकम्स डिटर्मिनेट स्ट्रक्चर, दिस स्ट्रक्चर बिकम्स डिटर्मिनेट। इफ यू कंपेयर द इंडिटर्मिनेंसी, स्टैटिक इंडिटर्मिनेंसी, इफ यू कंपेयर द स्टैटिक इंडिटर्मिनेंसी ऑफ दिस प्राइमरी देन इट विल बी जीरो एंड इट हैज थ्री, हैज में इंडिटर्मिनेंसी देखे, दिस वन पार्ट इट इज डिटर्मिनेट, इट इज डिटर्मिनेट, हॉरिजॉन्टल तो लेते नहीं हम, दो वर्टिकल यहां पे वहां पे, टू अननोन्स टू इक्विलिब्रियम इक्वेशन इसमें आए, टू अननोन्स टू इक्विलिब्रियम इक्वेशंस, टू अननोन टू इक्विलिब्रियम इक्वेशन, इट मींस इट इज अ डिटर्मिनेट स्ट्रक्चर, प्राइमरी स्ट्रक्चर इज अ डिटर्मिनेट स्ट्रक्चर ऑलवेज, ऑलवेज है ना, इट इज अ गिवन, इट इज प्राइमरी स्ट्रक्चर एंड वी नो वेरी वेल दैट if the load is there in any structure then it will deform as per the magnitude of load, as per the magnitude of the load, so it will deform, it will deform in this manner, in this manner, in this manner, it may deform, it may deform in this manner. So, what type of deflection deformation we have to calculate, we will what type of deformation we will use in writing the compatibility equation, it has been explained to you, it has been explained to you, kaun kaun se deformation hame calculate karna hai, pehle to ye cheez aap dekhe ki karna kahan pe, where, what are those point where the deflection has to be determined, what are those points where deflection has to be determined. So the points are those, कौन से points हैं, what are those points, जहां पर redundant लग रहा है वही है, जहां पर लग रहा है वही redundant है, उसी point को आप देखो, तो यहां पर आप देख रहे हो ये क्या है moment, पहला redundant के first one redundant is moment m है, यहां पर आ जाओ देखो क्या है ये rotation, moment means rotation, it means this value, this value you have to find, suppose this is theta a, आपको मैंने बताया था write it as 1, write it as 1, x1 means 1, node 1, mb means 2, a means 3, means a equals to 1, b equals to 2, c equals to 3, node a, b, c will be treated as node 1, 2 and 3 respectively, right, so this theta 1, in matrix method it was written as d1,
In matrix method, it was written as D1. It was written as D1. Same thing was denoted as D1. Similarly, what we have to calculate next? इस पे आओ, B पॉइंट पे MB को रिलीज किया गया है, MB को रिलीज किया गया है, इट मीन्स कि B पॉइंट पे बेंडिंग, वी हैव टू कैलकुलेट द रिजल्टिंग बेंडिंग एट पॉइंट बी. तो रिजल्टेड बेंडिंग कितनी है? दिस वैल्यू बेंड फाइनल बेंड. This is the final bend. Hai ya nahi? This is the final bend. Pehle straight tha. Iski wajah se bending hone ki wajah se idhar gaya. This is the final bending. So that value is which one? Kya likhu main isko? Write it D2. No problem. Write it as D2. Similarly, aage ka aapko pata hi chal gaya hoga. What we should do? So we will calculate D1, D2, D3. By the method which has been explained in our last class. Clear? After this step, what was the next step? We have to apply unit load one by one. Right? So three separate figures will be here. One figure will be for MA equals to 1, another for MB equals to 1, and another will be for MC equals to 1. Three separate figures. So let us make that figure. So this is for 1, this is for MA equals to 1. We will make another figure for MB equals to 1, and we will make further another diagram for MC equals to 1. Right? इसी के नीचे बिल्कुल same procedure you have to follow. You should follow. Same procedure you should follow. Do not make this figure सेपरेटली. ऐसा नहीं है कि यहां पे बनाया, दूसरा वहां पे, तीसरा वहां पे, एक नीचे. इस क्वेश्चन के थ्रू मैं आपको वो सारी प्रोसीजर, वो सारे स्टेप्स बताना चाहता हूं जो आपको फॉलो करने हैं. कहां पे फिगर बनाने हैं, किस स्टेप के बाद कौन सा स्टेप लिखना है, सारा कुछ आपको सीखना है, सारा कुछ सीखना है. और वही चीज आपको आगे फॉलो करनी है. जब नंबर ऑफ क्वेश्चन आप लगा लोगे उस समय पे मैं आपको फिर कहूंगा कि अपना खुद डेवलप कर लो. तब मैं कहूंगा अपना खुद डेवलप करो, तब फॉलो करने की जरूरत नहीं है. बट पहले उसको करो, इतना पहले करो. एसेंशियल जो मिनिमम चीज है पहले वो अचीव करो, इसके बाद डेवलप करो. ठीक है, पहले ही मत डेवलप करने शुरू कर देना. पहले डेवलप करना शुरू कर दोगे तो फिर गड़बड़ हो जाएगी. पहले ABCD लिखना सीख लो. ABCD लिखने से, ABCD की जानकारी से पहले ही कोई अगर हम बोलना शुरू कर दें अंग्रेजी तो बोल पाएंगे क्या? पहले अल्फाबेट सीख लो. सो द रिलीज स्ट्रक्चर विल बी सेम. यहां पे उसको बना ले.
here. And in these three diagram, there will not be any external loading. There will not be any external loading. There will not be any external loading. Which type of load will be there? Only this one. MA equals to 1. इसमें क्या होगा? MB equals to 1. And in this, only MC equals to 1. This type of load will be there. So we will apply. Where is A? This. So we will make. We will apply this value M equals to MB equals to 1. Clear? यहां पे क्या करना होगा? कैसा लोड होगा? Which one? Which type of load will be there? MB. B is in. कैसा करें? कुछ ऐसा ही करें क्या? Is it clear? भाई, we will apply the same value of unit as the nature of redundant. भाई जिस तरीके का redundant होगा वही वैसा ही तो हम लगाएंगे. तो यहां पे nature कैसा है? इस तरीके का है. Left is the combination of, what is this? Is the combination of left moment and right moment. तो वैसा ही लगाएंगे unit load. Unit load हम वैसा ही लगाएंगे जैसा हमारा nature था redundants का. Is it clear to all of you? आगे का समझ में आ गया होगा? क्या करना है हमें? C point पे ऐसे ही. Clear? साफ सुथरा बनाए. Make this diagram in a very neat and clean manner. So, what will be the deflection which will be used while making the compatibility equation? We can mention here. We can mention here. So, this beam will deflect. कैसे deflect होगी? सभी लोग यहाँ पे concentrate करें. सभी लोग concentrate करें. पहले यहाँ पे क्या था? एक beam. In the given beam, one beam was there, here, three separate beam is there, and loading is applied. Loading has been applied in first part only. Loading has been applied in first part only. Then deflection, किसमें होगा? First part में ही होगा. It's very simple. मैं जिसमें जिस part में load लगाओगे, उसी में आएगा. इसमें थोड़ी आएगा. Clear to us? Let everybody. इसमें थोड़ी आएगा. So it will deflect in this manner and remaining is will be same. Remaining will be same. And इसमें देख लें पहले. इसमें किस पार्ट में लगाया जा रहा है लोड? फर्स्ट और सेकंड में? दोनों में लग रहा है ना? ऐसा थोड़ी ही केवल एक में लग रहा है. इसमें भी लग रहा है. इसमें लग रहा है क्लॉकवाइज. वी आर अप्लाइंग द क्लॉकवाइज मोमेंट. एंड इन दिस सेगमेंट वी आर गोइंग टू अप्लाई एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट. सो बोथ सेगमेंट दिस बोथ दिस टू सेगमेंट कंसिस्ट ऑफ लोड्स. ठीक है. एंड दैट्स व्हाई both segment will deform and it will deform, they will deform separately in this manner. They will deform separately in this manner. Is it clear? And remaining part it will be kya hoga? Remain same. Zero. No deformation because no load, no deformation. Very simple. Similarly for this case, which one segment will have deflection, deformation? Only second and third. This segment will not have any deformation. This segment, this part of the beam will not have any
type of deformation. Clear? So make better male deformation in this manner. After making these deformations, the next step to be followed by you will be mentioning the deflection with proper notation. With proper notation. So here, कैसा यहाँ पे? यहाँ पे तो rotation है. So this one, we will mention it as del 1 1. Del 1 1 means first letter. It है ना, किस जगह पे लग रहा है? वन पे लग रहा है. वन इज ए नोड, वन पे लग रहा है. किसकी वजह से लग रहा है? ये यही हमारा एक्स वन है, ये हमारा एक्स टू है, दिस वन इज एक्स थ्री. क्लियर? ये अनदर इस टाइप की बेंडिंग, रिजल्टेड बेंडिंग कितना होगा? दिस, यही तो है. दिस विल बी डेल. हियर कुछ है क्या? ये इट इज जीरो, बट व्हाट विल बी द डेल? थ्री वन. इज इट क्लियर? सो टू टाइप ऑफ टू पैरामीटर वी हैव टू कैलकुलेट, डेल 1 1 एंड डेल 2 1, दैट वी हैव टू कैलकुलेट. दिस विल बी जीरो, नो नीड टू कैलकुलेट. क्लियर? इन द सेम मैनर वी विल डू इन दिस सेगमेंट ऑल्सो. पार्डन, किसका बेटा? सर ये जीरो में है सर. डेल 3 1 बोलो ना, डेल 3 थोड़ी ना, डेल 3 1. इट इज जीरो बिकॉज देर इज नो बेंडिंग. इट इज जीरो बिकॉज देर इज नो बेंडिंग. दिस इज नॉट जीरो बिकॉज सेकेंड पार्ट इज स्ट्रेट एंड दिस सेगमेंट इज इट्स शेप इज कर्वेचर. ठीक है ना? तो यहाँ पे कुछ एंगल होगा ना. यहाँ पे एंगल कितना है? जो पहले था 180, तो इसलिए जीरो. ठीक, यहाँ पर देखें, यहाँ पे तो हियर इट विल रोटेशन एंड सिंबल विल बी डेल राइट 1 2. जीरो जीरो नहीं होगा, इट विल हैव एंड हियर यही वैल्यू होगी डेल 2 2 एंड हियर डेल 3 2. वेरी मच क्लियर टू ऑल ऑफ यू? इट शुड बी हियर. कुछ है क्या यहां पर डिफॉर्मेशन? नहीं है, तो वी विल राइट एज डेल 1 3. अच्छा, ये होना भी चाहिए था क्या? जीरो होना भी चाहिए था क्या? कैसे? आई हैव एक्सप्लेन दिस इन लास्ट क्लास. रिमेंबर दैट मैक्सवेल्स थ्योरम. लुक एट हियर 3 1. इफ डेल 3 1 इज जीरो, देन इट मीन्स डेल 1 3 विल ऑल्सो बी जीरो. यू कैन वेरीफाई द मैक्सवेल थ्योरम फ्रॉम हियर. क्लियर? तो मैक्सवेल्स ने ये इसको
पहले मैथमेटिक ही वॉज द मैथमेटिशियन नॉट वॉज द इंजीनियर नहीं थे मैथमेटिशियन बट दैट इज अप्लाइड हियर. तो यहीं से पहले मैथमेटिक्स आया, पहले मैथमेटिक्स आया फिर इसके बाद एक्सपेरिमेंट किया गया तो वही मिला. सो और यहां पे दिस वैल्यू इज डेल 2 3 एंड हियर डेल डेल 3 3. After making this tree diagram, we can have some idea using Maxwell's reciprocal theorem. So right here using Maxwell's reciprocal theorem, using Maxwell's reciprocal theorem, del 1 1 कुछ नहीं, del 2 1 will equal to be del 1 2. So write here del 2 1 will equal to be del 1 2. If we have the value of del 2 1, then there is no need to calculate the value of del 1 2. It will be the wastage of time. Clear? सेकेंड इधर इसमें डेल 3 1 इट विल बी डेल 1 3. क्लियर? नेक्स्ट डेल 1 2 हो ही गया, डेल 2 2 नो नीड, डेल 3 3 डेल 3 2 इक्वल्स टू डेल 1 3. आगे सारी वही चीजें, डेल 1 3 3 1 कर ही चुके हैं, वी हैव रिटन डेल 2 3 अभी अभी लिखा हमने, डेल 3 3 मतलब ही नहीं है. सो ये वाली वैल्यू और ये वाली वैल्यू बराबर हो गई, ये वाली वैल्यू 2 3 और ये वाली, राइट? और इसे तो होगी नहीं. सो आफ्टर मेकिंग दिस डायग्राम वी कैन राइट कंपेटिबिलिटी इक्वेशंस. However, वी हैव नॉट कैलकुलेटेड दैट वैल्यू बट वी कैन राइट हियर. प्रोसीजर तो हमें मालूम ही है, पढ़ी चुके हैं, कैलकुलेट कर लेंगे. पहले वो तो लिख लें, कंपेटिबिलिटी क्वेश्चन तो लिख लें. तरीका आपको बता ही चुका हूं मैं, क्या होगा, डी वन मतलब होगा क्या, हमें करना लिखना कैसे होता है, कंपेटिबिलिटी क्वेश्चन कैसे लिखते हैं, हर एक पॉइंट्स पे आपको लिखना लिख सकते हैं, हर एक पॉइंट्स पे. पॉइंट ए स्टार्टिंग में कैसा था, फिक्स था, मींस डिग्री ऑफ फ्रीडम वाज जीरो, डिग्री ऑफ फ्रीडम नो एनी डिग्री ऑफ फ्रीडम. जॉइंट ए इनिशियली डज नॉट हैज एनी डिग्री ऑफ फ्रीडम, देयरफोर टोटल डिफॉर्मेशन कंसिस्ट ऑफ दिस फ्लो डायग्राम विल हैव जीरो वैल्यू एट द पॉइंट ए. सो वैल्यू ऑफ डी वन प्लस डेल 1 1 मल्टीप्लाइड बाई एम ए प्लस डेल 1 2 मल्टीप्लाइड बाई एम बी प्लस डेल 1 3 मल्टीप्लाइड बाई एम सी इक्वल टू बी जीरो. इज इट क्लियर वाई वी आर मल्टीप्लाइंग दिस वैल्यू बाई एम ए, वाई वी आर मल्टीप्लाइंग, राइट? It is because this beam has only
यूनिट वैल्यू ऑफ मोमेंट, यूनिट वैल्यू ऑफ एम ए, बट इन एक्चुअल फिगर इट विल नॉट बी यूनिट, इट विल हैव सम डेफिनेट वैल्यू, वी डू नॉट नो राइट नाउ, इट विल हैव सम डेफिनेट वैल्यू विच वी डू नॉट नो राइट नाउ. सो व्हाट विल बी द वैल्यू, डू नॉट बॉदर इट, सिंपली मल्टीप्लाई बाई दैट वैल्यू. क्लियर? वैल्यू मालूम नहीं है तो हम सीधा उसी वैल्यू से मल्टीप्लाई कर देंगे. यूनिट के लिए हम कर चुके हैं, तो एम ए के लिए कितना हो जाएगा, डेल वन वन मल्टीप्लाइड बाई डेल वन वन मल्टीप्लाई बाई एम ए या एक्स वन बात देखिए. इसी तरीके से यहां पे कितना होगा, डेल टू वन मल्टीप्लाई बाई एम बी. तो जब यहां की बात आएगी तो यहां का भी कर लेंगे. यहां पे कितना होगा, डेल वन थ्री मल्टीप्लाई बाई एम ए. यहां पे कितना होगा, डेल थ्री टू मल्टीप्लाई बाई एम बी. क्लियर? यहां पे कितना होगा, यहां पे डेल टू थ्री मल्टीप्लाई बाई एम सी. क्लियर टू एवरीबॉडी? ओके, वेरी गुड. सो कंपेटिबिलिटी क्वेश्चन वी कैन राइट एज डी वन प्लस, आई एम राइटिंग द मैट्रिक्स नोटेशन, डी वन प्लस डेल वन वन इंटू, हाँ एक्स वन लिख सकते हैं, ऐसा समझ में आएगा ना सबको, एक्स वन लिख दो तो उधर लिखा ही मैंने, कोई कंफ्यूजन की बात होनी नहीं चाहिए. ठीक है, प्लस डेल डेल वन टू इंटू प्लस डेल वन थ्री इंटू एक्स थ्री इक्वल्स टू जीरो. राइट, दिस कैन बी एडिशनल इक्वेशन, दिस कैन बी एडिशनल इक्वेशन, दिस कैन बी अ वन एडिशनल इक्वेशन, दिस कैन बी वन एडिशनल इक्वेशन प्रोवाइडेड वी नो द वैल्यू ऑफ डेल वन वन डी वन डेल वन टू डेल वन थ्री. इसको कैलकुलेट कर लेंगे. अनदर इक्वेशन कैन बी रिटन एट पॉइंट, कहां पे, एट पॉइंट हियर बी. क्या क्या लिखे, डी टू प्लस डेल डेल टू वन इंटू एक्स वन प्लस डेल टू टू इंटू एक्स टू प्लस डेल टू थ्री इंटू एक्स थ्री इक्वल्स टू जीरो. नेक्स्ट डी थ्री प्लस डेल थ्री वन इंटू एक्स वन प्लस डेल थ्री टू इंटू एक्स टू प्लस डेल थ्री थ्री इंटू एक्स थ्री इक्वल्स टू. So these are the compatibility equation. These are the compatibility equation. So the next step, समझ में आ गया होगा? क्या करना है हमें? We have to calculate the value of d1. We have to calculate the value of d2. We have to calculate the value of d3. Clear? And what are d1, d2, d3? These are this. Clear? इसके बाद क्या करना होगा? We have to calculate del 1 1, we have to calculate del 2 1, we have to calculate del 3 1. What are these? They are this one, this one, this one. Yeah, hum isko aisa karenge. Del 1 2, del 1 2, del 1, del 1 1, del 1 2, del 1 3. These are the deflection of a single beam. Is beam ki dekhen. Is beam kya hai kya? Del 1 1, del 2 1. नहीं नहीं इसका डेल वन वन यस यस इसकी ये ऐसे करेंगे है ना, ये तीनों कैलकुलेट हो जाएंगी इस बीम को लेकर, हो जाएगा ना.
And further, all these three parameter will be calculated using this diagram, using this beam, and remaining these del 13, del 23, del 33 can be calculated using this beam. Using this beam. Clear? एक भी सेकंड का कंसंट्रेशन इधर उधर मत करें आप लोग, बता दूंगा आपको मैं, एक भी सेकंड का एक मिनट तो छोड़ो, एक सेकंड का मत करो कंसंट्रेशन इधर उधर, पूरा फुल कंसंट्रेशन आप मुझे दो, फुल कंसंट्रेशन मुझे दो। मैं आपसे दावा करता हूं, प्रॉमिस करता हूं कि आपको कोई भी चेस के लिए आपको बुक की पढ़ने की जरूरत नहीं होगी, यू आर एबल टू डेवलप योर ओन कॉन्सेप्ट, इतना मैं आपसे दावा करता हूं, प्रॉमिस करता हूं। आप अटेंशन मुझे दो, मैं आपको कॉन्सेप्ट दूंगा। ओके, सो वी विल स्टार्ट कैलकुलेटिंग वन बाय वन, वी विल स्टार्ट कैलकुलेटिंग वन बाय वन। सो फर्स्ट इज कैलकुलेशन फॉर D1, D2 एंड D3। जस्ट फॉर रिविजन, क्योंकि जो मैं मेथड करने जा रहा हूँ, थोड़ा सा मैं जो आज नए लोग आए हुए हैं वो उनके लिए मैं बता दूँ, अगर ये इस तरीके का है और लोड ऐसे यहाँ पे 10 किलो न्यूटन लगा हुआ, इफ दिस इज द बीम, ये रिविजन है, इट इज नॉट फॉर दैट, इज नॉट अ कंटेंट ऑफ दिस। इफ वी हैव दिस बीम, सपोज ए बी सी एंड इट हैज 2 मीटर 3 मीटर suppose 4 meter and it has unit load 10 kilo newton and we need to calculate the value of theta b and we need if we need to calculate the value of suppose this is the so delta c if we need to calculate these two quantities then kya karenge hum, kya bataya gaya tha aapko, इस गिवन बीम में ये दोनों चीजें हमें कैलकुलेट करनी है, कुछ तरीके बताए गए थे, वही मैं रिवाइज करना कर रहा हूं मैं, क्योंकि मुझे मालूम है कुछ लोग भूल गए होंगे और कुछ लोग नए भी आए। क्या था तरीका हमारा, हमारा था ये दोनों ही वैल्यू, दैट इज इंटीग्रल ऑफ एम बाई ई आई इंटू एम डी एक्स, सो टू सेपरेट डायग्राम हैव टू बी मेड, स्मॉल एम बाई ई आई डायग्राम एंड एम बाई एम डायग्राम, टू सेपरेट डायग्राम वी हैव टू मेक, टू सेपरेट डायग्राम वी हैव टू मेक एंड देन वी विल फाइंड, वी विल कैलकुलेट यूजिंग द टेबल व्हाट एवर आई हैव गिवन टू यू, क्लियर। एंड टू मेक कैपिटल एम, इट्स वेरी सिंपल, इट इज ड्यू टू द गिवन लोडिंग, कैपिटल एम is due to given loading and small m is the bending moment diagram which will be applied at the point where deflection has to be calculated. So if we are interested to find del theta b, if we are interested to find del theta b, then it is the rotation, it means it is the rotation at point b, it means to calculate the value to it means to draw the value of m, we need to apply the unit moment at where B. Is it clear? We have to apply unit moment at point B. If we want to know the bending moment diagram for delta C, then C is where? Here free end. It means we have to apply unit load at this free end. We have to apply unit load at this free end. Clear? So if we want to calculate these two and we have to make this one, here is zero bending moment, this one, this is m by ei, it will be m by ei, it will be drawn, it can be plotted using this diagram, and for a theta b, so small m for theta b, kya karna hoga hame, what we have to do, we have to apply
जिस भी डायरेक्शन में करना हो, अगर इधर करना हो, इधर वी हैव टू अप्लाई दिस मोमेंट एंड वी हैव टू प्लॉट. सो द प्लॉटेशन विल बी दिस. ठीक है, कैसे आया बता ही चुके हैं, बेंडिंग मोमेंट प्लॉट करना आना चाहिए. तो दिस विल बी द, दिस विल बी फॉर थीटा बी, स्मॉल एम डायग्राम फॉर थीटा बी. और इसी तरीके से ये स्मॉल एम डायग्राम फॉर डेल्टा सी. डेल्टा सी के लिए क्या करेंगे हम, वी हैव टू अप्लाई द यूनिट लोड एट पॉइंट सी, यहाँ पे ऐसे वन. ठीक है, तो इसका क्या हो जाएगा, दिस वन वी विल हैव दिस मॉडल. ठीक है, अब हमें चाहिए वैल्यू चाहिए, थीटा बी की वैल्यू चाहिए. इफ वी नो द वैल्यू ऑफ थीटा बी, थीटा, इफ वी नो द वैल्यू ऑफ थीटा बी, क्या करना होगा हमें, दिस डायग्राम और दिस डायग्राम इनका क्या करना होगा, प्रोडक्ट कर देना है. कितना होगा ये ट्राइंगल, ये ट्राइंगल, यहाँ की ऑर्डिनेट पता करना होगा, कितना होगा, 1/3 LAC, है ना. और ये क्या है, ये ट्राइंगल, दिस इज ट्रेपोजॉइड, तो ट्राइंगल ट्रेपोजॉइड का एक्सप्रेशन आपको मालूम ही है, ट्राइंगल ट्रेपोजॉइड का एक्सप्रेशन आपको मालूम ही है. ठीक है, तो आप कर लोगे. और इस पार्ट में कुछ है ही नहीं, इधर भी कुछ नहीं है, नो प्रॉब्लम. क्लियर. सिमिलरली इफ वी नो द, इफ वी वांट टू नो द वैल्यू ऑफ डेल्टा सी, क्या करना होगा, कैपिटल एम डायग्राम दिस वन, यही होगा, कैपिटल डायग्राम विल रिमेन सेम, कैपिटल डायग्राम यही होगा, स्मॉल एम डायग्राम विल बी दिस. कैसे वैल्यू निकालेंगे इसको आप, यहां तक इधर के पार्ट का तो लेने की जरूरत नहीं है, बस ये इतना पार्ट कंसीडर होगा. और ये कितना होगा, इसको भी अभी यहाँ पे करोगे, दिस वन 1/3 LAC और ये ट्रेपोजॉइड है. ठीक है, सो वी विल अडॉप्ट द सेम प्रोसीजर दैट हैज बीन एक्सप्लेन्ड इन माय लास्ट क्लास. ठीक है, दैट वाज जस्ट फॉर रिवीजन पॉइंट ऑफ व्यू. सो वी विल यूज दैट अप्रोच टू फाइंड द वैल्यू ऑफ डी वन डी टू डी थ्री. क्लियर. सो अच्छा, टेल मी वन थिंग, इज इट ट्रू दैट कैपिटल एम डायग्राम विल बी सेम फॉर ऑल, इज इट ट्रू, टेल मी वन थिंग, टेल मी वन थिंग, कैपिटल एम डायग्राम क्या होगा इन सब के लिए, क्या कैपिटल एम डायग्राम तीनों के लिए सेम होगा, सेम होगा ना. क्लियर टू एवरीबॉडी, कैपिटल एम डायग्राम विल बी सेम, क्यों, इट इज फॉर गिवन लोडिंग, और बीम तो एक ही है ना. ठीक है ना, बीम ये वाली है, तो एक बार बना ले, इसके बाद हर एक को उसी में यूज करेंगे. This is ये तो हमने बना लिया कैपिटल एम डायग्राम के लिए. बड़ा रिलैक्स कंडीशन में मत बैठो, समझे ना. और स्ट्रक्चर पढ़ने का तरीका ही है, कंटिन्यूअस आपको पढ़ाई करनी है, कंटिन्यूअस पढ़ाई करनी है. आधा घंटे एक घंटे में कुछ नहीं होता है इसमें, आप देख रहे होंगे अभी एक क्वेश्चन का भी आधा पार्ट भी नहीं हो पाया है. इट नीड्स कंटिन्यूअस एफर्ट, नॉट इंटरमीडियंट. आज आधा घंटा पढ़ लिया, कल 15 मिनट पढ़ लिया, एक घंटे में क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो सकता क्लास में, कम से कम दो दो घंटे लग जाते हैं. एंड यू शुड नॉट बी इन रिलैक्स मोड. सो क्या करने जा रहा हूं मैं, कैपिटल एम. ठीक है, अब आप देखो कैसे बनेगा, यहां पे दिस पॉइंट इज ए. सो कितने, ये क्या है, ये व्हाट इज दिस, दिस इज सिंपली सपोर्टेड बीम यूडीएल. सो व्हाट विल बी द बेंडिंग मोमेंट डायग्राम, इट विल बी पैराबोला एंड वैल्यू ऑर्डिनेट कितनी होगी, डब्ल्यू एल स्क्वायर बाई ए. क्लियर.
इट इज सिंपली सब कैपिटल एम डायग्राम ऑर्डिनेट फॉर कैपिटल एम डायग्राम विल बी डब्ल्यू एल स्क्वायर बाई 8 वाई डब्ल्यू एल स्क्वायर बाई 8 बिकॉज इट हैज द यूडीएल एंड द बीम इज सिंपली सपोर्टेड. सिमिलरली फॉर दिस क्या होगा इसके लिए पॉइंट लोड ट्रायंगुलर लोडिंग एंड व्हाट विल बी द ऑर्डिनेट एंड व्हाट विल बी दिस ऑर्डिनेट. This ordinate will be if it is W, if this is A, this is B, so it is WAB by L. It is WAB by L. Is it not? होगा नहीं. इसी तरीके से इसके लिए ऑर्डिनेट क्या होगी? It is also WL square by 8. तो हाँ दिया ही है, W की वैल्यू दिया ही है, इधर 2 इधर 3 L की वैल्यू इज नोन टू यू, देन दिस ऑर्डिनेट विल बी नोन टू एस, विल बी नोन टू एस एंड बाय डिवाइडिंग द वैल्यू ऑफ दिस ऑर्डिनेट बाय ई आई वी विल गेट M बाय ई आई डायग्राम. सो M बाय ई आई डायग्राम विल हैव डब्ल्यू एल स्क्वायर बाई 8 निकाले कितना है ये डब्ल्यू एल स्क्वायर बाई 8 कितना है ये है 2 इंटू एल कितना 5 स्क्वायर डिवाइडेड बाई 8 कितना आया. कैलकुलेटर निकाल लें सभी लोग 6.25. सो व्हाट विल बी दिस वैल्यू 6.25 डिवाइडेड बाई ई आई 6.25 डिवाइड बाई ई आई 6.25 डिवाइड बाई ई आई क्लियर. सिमिलरली व्हाट विल बी द वैल्यू ऑफ दिस ऑर्डिनेट कितना होगा. डब्ल्यू की वैल्यू कितनी है 10, तो 10 मल्टीप्लाइड बाई A is 3 multiplied by 2 divided by 5 कितना आया 2, तो it is 12. तो we will write here as 12 divided by कितना है मॉडल ऑफ इलास्टिसिटी ये मोमेंट ऑफ इनर्सिया 2i, तो it will be divided by 2ei, it will be divided by 2ei, so it will be 2EI. Okay, right here 2EI, no problem. So that दोबारा आप पढ़ें तो समझ में आए. Similarly, this value WL square by 8 कितना होगा ये 3. तो 3 into L square. L square is 5 square divided by 8. 9.67. So it is 37. So it is 9.37 divided by EI. कर लो इसे, make it at 8. 9.38. Clear? So this is the capital M diagram. And it will be common for all. It will be common for all. Okay? So, next. We have to make the diagram, small m diagram for किसके लिए D1. We have to make small m diagram for D1. Clear? तो unit load कहाँ पे लगाना पड़ेगा? A पे लगाना पड़ेगा. Clear? So A is here. Yeah.
यूनिट लगा दिया हमने। इसका प्लॉट कर लें डायग्राम, दैट विल बी स्मॉल एम डायग्राम फॉर डी वन। इसका प्लॉट कर लेंगे बेंडिंग मोमेंट, तो क्या बन जाएगा वही हमारा स्मॉल एम डायग्राम फॉर डी वन। सिंपल, और हमें मालूम है सिंपली सपोर्टेड बीम में एक इंच पे अगर वन लगा दिया है तो वी आर एबल टू कैलकुलेट द रिएक्शन। रिएक्शन कितनी होगी, ये वाली रिएक्शन कितनी आएगी, कितनी हो गई है, ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लगा हुआ है तो रिएक्शन कैसी होगी यहाँ पे। सभी लोग ध्यान दें इधर, बार बार आपको यहाँ पे इक्विलिब्रियम इक्वेशन नहीं लिखनी है आपको, सभी ध्यान दें। अगर यदि आपने ऐसी रिएक्शन लगाई तो क्या होगा, व्हाट विल हैपन, आपको क्या करना होगा, सिग्मा एम ए इक्वल टू जीरो करेंगे यहाँ पे, तो ये ऑलरेडी ही पहले से ही किस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, एंटी क्लॉकवाइज। और इफ इस तरीके का अगर हमने फोर्स लगा दिया तो कैसा मूव करेगा ये, इट्स रोटेशन विल बी एक्सेलरेटेड, पहले से एंटी क्लॉकवाइज अगेन एंटी क्लॉकवाइज। सो दिस कॉम्बिनेशन कैन, दिस डायरेक्शन कैन नॉट बी पॉसिबल, दिस डायरेक्शन कैन नॉट बी पॉसिबल। व्हाट इट्स मीन, इट शुड बी डाउनवर्ड, इट शुड बी डाउनवर्ड। नाउ इट विल बी इन बैलेंस मोड, कैसे, क्लॉकवाइज और ये एंटी क्लॉकवाइज। बिकॉज व्हाइल प्लॉटिंग द बेंडिंग मोमेंट डायग्राम वी शुड नो द वैल्यू ऑफ, वी शुड नो द डायरेक्शन ऑफ द रिएक्शन, वी शुड नो द वैल्यू ऑफ द डायरेक्शन ऑफ द रिएक्शन। तो अब इसको हम प्लॉट कर सकते हैं, हमें मालूम है बेंडिंग मोमेंट प्लॉट करने के लिए ऐसे, इफ वी आर टेकिंग दिस साइड तो कौन सा प्लस होगा, एंटी क्लॉकवाइज पॉजिटिव। तो अगर इधर लिया हमने तो कैसा ये क्लॉकवाइज, तो इसका मतलब क्या है, निगेटिव, सो निगेटिव होगा और यहां पे जीरो, सो इट हैज, इसके ऊपर बना, इट हैज जीरो वैल्यू और यहां पे मैक्सिमम वन, मैक्सिमम वन। सो दिस इज द डायग्राम ऑफ स्मॉल एम फॉर डी वन, स्मॉल एम फॉर डी वन। इज इट क्लियर, किसी को अगर डाउट हो तो मुझसे पूछ ले यहां पे कैसे बना, क्लियर सबको। स्मॉल एम डायग्राम फॉर डी टू भी बना सकते हैं, बनाते हैं स्मॉल एम डायग्राम फॉर, स्मॉल एम डायग्राम फॉर डी टू। तो फॉर डी टू लोड कहां पे लगाना चाहिए, कहां पे, डी टू कहां पे था, यहां पे, ये वाला, और ये कैसा नेचर है, दिस वन, तो हमें क्या लगाना होगा, इसकी वैल्यू वन। तो कुछ ऐसा, क्या कुछ ऐसा ही, कुछ ऐसा ही ना, और ऐसा क्या है, लेफ्ट पार्ट, लेफ्ट लेफ्ट पार्ट क्लॉकवाइज मोमेंट एंड राइट पार्ट एंटी क्लॉकवाइज, बस सिंपल। इसको इस तरीके से हम प्लॉट करेंगे, इस तरीके से इसको हम प्लॉट करेंगे। सो अगर इस तरीके का मोमेंट लग रहा है तो यहां पे रिएक्शन डाउनवर्ड होगी कि अपवर्ड होगी, बताओ जरा,
if the assumed direction is upward, listen, if the assumed direction is upward, then what will happen? At this point, it will make clockwise rotation. और पहले से भी यहाँ पे clockwise लग रहा था, इसका मतलब है कि ये बिल्कुल घूम जाएगी. So it, this assumption is wrong. This assumption cannot be possible. क्या होना चाहिए यहाँ पे? Downward. अगर ऐसा है तो देखो यहाँ पे इस पॉइंट पे कैसा आएगा, कैसा है ये? क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज पहले से लगा हुआ है, नो प्रॉब्लम. नहीं, हाँ, ये एंटी क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज पहले से लगा हुआ है. सो इट विल बी ट्रू, इट विल बी ट्रू. क्लियर? वैल्यू हमें नहीं चाहिए, हमें केवल डायरेक्शन चाहिए, हमें केवल डायरेक्शन चाहिए जिससे कि हम क्या कर सकें, प्लॉट कर सकें. अब इस वाले में डायरेक्शन मिल गया था तो हमने प्लॉट कर लिया था कि ये माइनस नीचे आएगा, प्लस माइनस का पता करने के लिए. और ये सब क्या है, सारी वैल्यू ये सब प्लस की है, सारी वैल्यू प्लस की है, ये माइनस की है, क्योंकि ये रिएक्शन का डायरेक्शन ही बता सकता है. कौन बताएगा? डायरेक्शन ऑफ रिएक्शन, इट विल इंडिकेट द साइन वेदर इट इज पॉजिटिव और निगेटिव. वेदर इट इज पॉजिटिव और निगेटिव इट विल बी इंडिकेटेड ओनली बाय द रिएक्शन वैल्यू, डायरेक्शन ऑफ द रिएक्शन. ओके, सो वी विल अडॉप्ट द सेम थिंग हियर. ये तो हमें पता ही चली गया, इसका देख लो, बताओ मुझे अपवर्ड और डाउनवर्ड? डाउनवर्ड. व्हाई इट इज डाउनवर्ड? क्योंकि डाउनवर्ड यहां पे कैसा मोमेंट दे देगा, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज पहले से है, तो दोनों क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज मिलकर जीरो हो जाए. क्लियर? इसका हम प्लॉट कर सकते हैं. अब नाउ वी कैन प्लॉट द बेंडिंग मोमेंट डायग्राम, वी कैन प्लॉट द बीएमडी. सो वन बाय वन करें हम, इस वाले पार्ट को करें, इस वाले पार्ट को करें तो क्या हो जाएगा, ये कैसा मोमेंट, कोई भी सेक्शन ले यहां पे, नीचे आ रहा है क्या? नीचे आ रहा है. इट मीन्स कि दिस वन, और इसमें ये भी नीचे आ रहा है तो नीचे ही होगा, तो यहां पे जीरो हो जाएगा दिस वन, एंड द वैल्यू विल बी निगेटिव फॉर बोथ एंड दिस इज वन. क्लियर? इट विल बी स्मॉल एम डायग्राम, इट विल बी स्मॉल एम डायग्राम. सिमिलरली वी कैन ऑल्सो प्लॉट द बेंडिंग मोमेंट डायग्राम फॉर डी थ्री, स्मॉल एम डायग्राम फॉर डी थ्री. सो वी विल मेक स्मॉल एम फॉर डी थ्री. कहाँ पे मोमेंट लगाएं, कहाँ पे क्या लगाएं, किस तरीके का यूनिट यूनिट लगाएं? सी पॉइंट, सी पॉइंट कहाँ पे? ये वाला, इस तरीके का वन होना चाहिए. क्लियर? वन हमें मालूम है डायरेक्शन कैसे होगी, रिएक्शन हम कैसे निकालते हैं, कैसा होगा, अपवर्ड या डाउनवर्ड, बताओ मुझे. डाउनवर्ड, क्योंकि अब अपवर्ड क्या काज करेगा, सेम डायरेक्शन में, और इस तरीके से यहां पे डाउनवर्ड, डाउनवर्ड. तो नाउ वी आर एबल टू प्लॉट द बेंडिंग मोमेंट डायग्राम, कितना होगा, इट विल बी दिस वन, इट विल बी हैव वन. क्लियर? So, by making this diagram, we are able to find the value of D1, D2, D3. कैसे? Capital M for D1, capital M diagram will be this, and small M diagram will be this. For D2, capital M diagram will be this,
स्मॉल एम डायग्राम विल बी दिस, तो प्रोडक्ट विल बी इसका और इसका, इसका और इसका। इसी तरीके से D3 के लिए इस डायग्राम का और नीचे वाले का, क्लियर। सो वी विल राइट हियर एज D1, सिंपली वी विल राइट हियर क्या है, पैराबोला और ट्रायंगल कितना है, देखो जरा। इसको तो याद करने के लिए कहा था मैंने, चार चीजें थी, पैराबोला, ट्रायंगल, कितना 2/3 है क्या, LSE, देखें, याद करा दिया था वैसे, 2/3 है शायद, कितना है, 1/3 LSE, 1/3 LSE या 2/3 LSE, ये आपको दिया गया है, ठीक है। तो सबसे पहले पैराबोला और उसके नीचे ट्रायंगल में, इट इज 1/3 LSE, सो राइट इट एज 1/3 मल्टीप्लाई L, कितना, व्हाट इज L, 5, L इज 5, A की हाउ मच, A कितने, A कहां से आएगी, दिस ऑर्डिनेट, चाहे इसको ले लो या इसको ले लो, बात एक ही है ना, क्योंकि LSE लिखो या LCA लिखो, बात एक ही है। सो 6.25 इंटू 6.25 डिवाइड बाई EI इंटू एंड इट इज 1, और ये इसका डायरेक्शन, एक प्लस में दूसरा माइनस में, देन रिजल्टिंग विल बी माइनस, क्लियर। सो यू कैन गेट द वैल्यू, माइनस कितना आया, 10.42 डिवाइड बाई EI, इज इट करेक्ट, आ रहा है। सो दिस इज द प्रोसीजर हाउ टू फाइंड द डिफ्लेक्शन, इसी को कैलकुलेट करने के लिए पूरा 2 घंटा मैंने लास्ट क्लास लिया था, सो दैट यहां पे आपको इंटीग्रेट वगैरह टेबल वगैरह कुछ ना बनानी पड़े, समझे ना, इसी समय के लिए मैंने क्लास ली थी पिछली। सिंपली D2 किसका किसका है, अच्छा बाकी इधर का, तो D2 इसका और इसका, तो एक देखो ये पैराबोला, तो 1/3 LSE तो हो ही जाएगा इसका, है ना, और दूसरा क्या है, ट्रायंगल और ये नीचे वाला ट्रायंगल, लेकिन आपको मैंने बोला था कि ये वाले ट्रायंगल को बाइफरकेट करना, ठीक है ना, दोनों ये वाला मत लेना, उसको मैंने कटवा दिया था टेबल में, कटवाया था ना ये वाला और ये वाला कटवा दिया था, क्योंकि गलत कर देते हैं वहां पे, L/2 अगर नहीं होगा तो वो फार्मूला अप्लीकेबल नहीं होगा, ठीक है ना। और दूसरी प्रॉब्लम ये भी है कि याद भी करना पड़ेगा फर्दर, 3 वैल्यू 4 वैल्यू क्या जरूरत है, ट्रेपेज़ॉइड वाला तो हमें आता ही है, अप्लाई कर लेंगे उसको, ठीक है। तो दिस ट्रायंगल नीचे क्या आया, ट्रेपेज़ॉइड, ये वाली वैल्यू तो कैलकुलेट ही कर लेंगे, कितनी आएगी जरा बताओ, ये वाली वैल्यू कितनी आएगी, नोटिस लगा लो, 1/5 इज इक्वल टू दिस डिवाइडेड बाई, कितनी है ये, 2, तो कितना हुआ, 0.4, दिस वैल्यू इज 0.4, दिस वैल्यू इज 0.4, ठीक है। सो वी विल राइट हियर माइनस, निगेटिव दोनों में ही आएगा, तो माइनस मैंने बाहर कर लिया है, आगे प्लस लिखेंगे, क्या लिखें हम, 1/3 इसका इसका कितना होगा, 1/3 LSE, तो 1/3 लिख ही चुके हैं, सेम 1/3 या यही वाला है क्या, इसको सीधा लिख लें क्या, 10.42 डिवाइडेड बाई EI प्लस, ठीक है ना, उसी वही चीज बार बार लिखने क्या जरूरत, एनी डाउट, सेम चीज लिखने की क्या जरूरत है। अब क्या करने हमें, इसका करें, इसमें इसका 2 पार्ट में आएगा, एक पार्ट ये वाला और नीचे ये, ठीक है ना, फॉर्मूला पता ही है, याद दिलाऊं कि आता है ना, ठीक है। सो प्लस
एल बाई सिक्स, एल बाई सिक्स कितना, पहले तो हम इसके लिए करेंगे, ये कितना है, टू है, थ्री है, थ्री मीटर और ये है टू मीटर, सो कितना एल लिखा जाए, थ्री बाई सिक्स, थ्री बाई सिक्स अंदर किस कार्डिनेट लिया जाए, ये वाली, ये जीरो है, इसी को पहला लो, ट्वेल्व बाई, ट्वेल्व बाई टू ई आई, ट्वेल्व बाई, हाँ ट्वेल्व बाई टू ई आई मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई बाई इसके नीचे की ऑर्डिनेट कितना है, पॉइंट फोर मल्टीप्लाई बाई टू कितना हो जाएगा, पॉइंट एट प्लस वन, वन पॉइंट एट, क्लियर, तो इसको लिखो पॉइंट एट प्लस वन, आगे का क्या होगा, जीरो का क्या, क्योंकि ये वाली ऑर्डिनेट क्या है, जीरो, ठीक है ना, फॉर्मूला बताया गया था, क्लियर ना, किसी को डाउट हो तो मुझसे पूछ लो, कोई भी डाउट हो तो पूछ लो, संकोच मत करें, क्योंकि अगर अभी नहीं पूछे तो बाद में बहुत दिक्कत होगी, आगे चले, प्लस और कुछ बचा क्या, अभी अभी कुछ बचा, ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट, ट्रायंगल की ऑर्डिनेट एक साइड पे है क्या, सेम साइड पे, तो कौन सा है, वन बाई थ्री एल एसी है क्या, वन बाई थ्री एल एसी प्लस वन बाई थ्री, एल वैल्यू इज टू, एल ए कितना, हाउ मच इज ए, ट्वेल्व बाई टू ई आई, ट्वेल्व बाई टू ई आई मल्टीप्लाई बाई इसके नीचे कितना है, पॉइंट फोर मल्टीप्लाई बाई पॉइंट फोर, ये हुआ, इसको मल्टीप्लाई, लेकिन सही करना, मल्टीप्लाई गलत कर दोगे तो फिर दिक्कत हो जाएगी, कितना है, टेल मी द वैल्यू ऑफ डी टू, इट विल बी माइनस, यस, कहां पे बेटा, ये वाली वैल्यू, यही तो लिखना था हमें यहाँ पे, तो मैंने उसको लिखा नहीं है ना, इसको नहीं लिखा मैंने, कैसे, ये पैराबोला, ये पैराबोला और ये पैराबोला और ट्रायंगल सेम चीज था ना, ऑर्डिनेट चाहे इधर हो जाए उधर हो जाए सेम, तो मैंने दोबारा लिखना वेस्टेज ऑफ टाइम था, इसलिए डायरेक्ट वैल्यू लिख ली, व्हाट इज द वैल्यू, हाउ मेनी ऑफ यू डू नॉट हैव द कैलकुलेटर्स, हाउ मेनी ऑफ यू, सेवेंटीन पॉइंट फोर टू इज करेक्ट आंसर, दिस इज करेक्ट आंसर, सिमिलरली फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ डी थ्री बाई योर ओन, कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ डी थ्री बाई योर ओन एंड टेल मी द करेक्ट वैल्यू बाई ऑल ऑफ यू, आई विल नॉट राइट द एक्सप्रेशन, राइट द एक्सप्रेशन इन योर कॉपी एंड गिव मी द करेक्ट रिजल्ट, गिव मी द करेक्ट रिजल्ट, क्या क्या करना होगा, इंटेग्रल ऑफ दिस वन पहले वाले का एंड लास्ट, ठीक है, तो ये ट्राइंगल इसका और पैराबोला ये करें, लिखें बाय योर ओन, राइट द इंटेग्रल्स बाय योर ओन, जिसका आ जाए कैलकुलेट हो जाए वो मुझे बता दे, खाना ना।
बुला रहे हैं आप, फोन पर बात करना चाह रहे हैं पीए को मैसेज दे दो ये भी क्लास में है, एक मिनट बात कर लेंगे। किससे बोल दिया था? ठीक है, कितने लोग आ गया? हाउ मेनी? बस बेटा, क्यों पिछला सेमेस्टर को रिपीट करना चाह रहे हो? व्हाई यू आर नॉट ट्राइंग टू सॉल्व? मेक द इनिशिएटिव, मेक द इनिशिएटिव। सो देखें इधर सभी लोग, किसका किसका है ये? इसका और इसका है, तो इसमें क्या है? ट्रायंगल। तो इसको यहाँ पे पहले ये वाली ऑर्डिनेट पता करो, कितनी ऑर्डिनेट हुई है? 0.6। सो दिस इज 0.6 और ये कितना हो जाएगा? 1/3 एल एस ए, राइट हियर 1/3। व्हाट इज द वैल्यू ऑफ एल? 3 एल ए। वैल्यू ऑफ एल 12/2EI। व्हाट इज द वैल्यू ऑफ सी? सी इज 0.6। एंड डायरेक्शन क्या होगा? साइन माइनस प्लस, ये हो गया। और भी कुछ चीज होगी? और क्या है? दिस ट्राइंगल एंड दिस ट्रेपेज़ॉइड, दिस ट्राइंगल एंड ट्रेपेज़ॉइड। सो प्लस एल बाई सिक्स, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ एल? 2/6, 2/6 मल्टीप्लाई बाई कितना? 12/EI इंटू 12/EI के नीचे कितना है ये? 0.6 डबल टाइम्स कितना हुआ? 1.2 प्लस सामने वाला 1 कितना हुआ? 2.2। सो 2.2 और आगे कितना? प्लस 0, क्योंकि ऑर्डिनेट ये वाली क्या है? 0। क्लियर? प्लस अगला कौन सा है? दिस पैराबोला, और ये लिख चुके हो आप अभी, ट्राइंगल। पैराबोला एंड ट्राइंगल कितना है? 1/3 एल एस ई। तो 1/3 एल वैल्यू इज 5, ए इज 9.38 डिवाइड बाई ई आई इंटू 1, तो यू विल गेट दैट। ओके, सो दिस द वैल्यू ऑफ डिवाइडेड टू दिस 3। नाउ वी हैव टू कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ अनदर वैल्यूज। गलत, 23.63, मेक इट आउट, टेक इट आउट, अभी लिख लो, बाद में घर पे जाके चेक कर लेना। गलत, यस, इट्स अ करेक्ट वैल्यू। और आप ये एक्सपेक्ट मत करें कि मैं आपको कैलकुलेटर से सॉल्व करना बताऊंगा, क्योंकि कि सारा चीज लिखने के बावजूद भी आप कैलकुलेट करके नहीं निकाल पा रहे हैं, तो आप देखें कि आप कहां पे रहे हैं। कैलकुलेटर रोज लेकर आए, मेक डेवलप द हैबिट इन डूइंग कैलकुलेशन, मेक द हैबिट ऑफ डूइंग कैलकुलेशन इन क्लास। सो द नेक्स्ट स्टेप इज टू कैलकुलेट द कैलकुलेशन फॉर, किसके किसके लिए लिखा जाए? डेल 11,
del 11, del 21 and del 31. इसके लिए पहले इसके लिए अब वन बाय वन लेंगे हम, ये सारी वैल्यू हम कैलकुलेट करेंगे. अच्छा अच्छा एक चीज और, जैसे ही ये वैल्यू कैलकुलेट होती जाए इसको यहां पर लिखते जाएं. हो सकता है कि पहली बार आपने फिगर बहुत छोटा बनाया हो, आगे से जब भी आप बनाएंगे तो ये फिगर में काफी स्पेसियस बनाएं, सो दैट यू आर एबल टू राइट एवरी वैल्यूज, क्योंकि यही वैल्यू बाद में कंपेटिबिलिटी इक्वेशन में यूज होगा. क्लियर? पूरे फुल पेज में आप इसको बनाएं. पहला क्वेश्चन था, अगले क्वेश्चन के लिए आपको आइडिया हो गया, वही चीज फॉलो करिएगा. तो अब मैं तो यहां पे लिख देता हूं, तो दिस वैल्यू इज डी वन वैल्यू कितना ही माइनस 10.4 टू डिवाइड बाई ई आई, ये कितनी आई माइनस 17.42 बाई ई आई, और ये कितना हाउ मच इज दिस माइनस 23.63 डिवाइड बाई ई आई. ठीक है, नाउ वी आर गोइंग टू कैलकुलेट डेल 11, डेल 21, डेल 31. सो व्हाट विल बी द कैपिटल एम डायग्राम? यहां पे एक्सटर्नल, व्हाट इज द एक्सटर्नल लोडिंग? एक्सटर्नल लोडिंग इज ओनली दिस वन. क्या एक्सटर्नल लोडिंग? यही तो है एक्सटर्नल लोडिंग, दिस इज द एक्सटर्नल लोडिंग. तो कैपिटल एम डायग्राम क्या होगा? इस बीम का जो बेंडिंग मोमेंट आएगा डिवाइडेड बाई ई आई. कैपिटल एम डायग्राम क्या होगा इन तीनों के लिए? गिव मी द आंसर. ठीक है ना, इसका बेंडिंग मोमेंट डायग्राम इसका बेंडिंग मोमेंट डायग्राम डिवाइडेड बाई ई आई. इस वाले पार्ट के लिए किससे डिवाइड होगा? ई आई से डिवाइड होगा. इस वाले पार्ट के लिए किससे डिवाइड होगा? ई आई से. ये वाला पार्ट डिवाइडेड होगा आई से. बस सिंपल सिंपल. ओके, सो वी विल मेक द डायग्राम. हम तो पूरा ही डायग्राम बनाएंगे, वहां पे हालांकि बना हुआ है कैपिटल एम के लिए, बट मेक कंप्लीट डायग्राम टू मेक क्लैरिटी, टू मेक क्लैरिटी. दिस इज वन. सो व्हिच वन पार्ट इज लोडेड? ओनली फर्स्ट पार्ट. एंड द डायरेक्शन ऑफ द रिएक्शन कैसी होगी? है डाउनवर्ड. क्या डाउनवर्ड? सो बेंडिंग मोमेंट डायग्राम कितना होगा यहां पे? यहां पे जीरो, और यहां पे वैल्यू कितना हुआ? वन विद माइनस साइन. और इसको डिवाइड किससे करना है? हाँ, क्योंकि कैपिटल एम बाई ई आई है, सो इट विल बी ई आई. सिंपल, कैपिटल एम बाई ई आई डायग्राम वी हैव प्रिपेयर्ड, दिस इज द डायग्राम. नो प्रॉब्लम, वेरी सिंपल, वेरी सिंपली, वेरी सिंपल. इसके आगे क्या करना है ये भी आपको मालूम है. व्हाट वी हैव टू डू? वी हैव टू मेक स्मॉल एम डायग्राम. स्मॉल एम डायग्राम फॉर व्हाट? फॉर डेल 11, स्मॉल एम डायग्राम फॉर डेल 21, एंड देन वी हैव टू मेक द स्मॉल एम डायग्राम फॉर डेल 31. इज इट क्लियर टू ऑल ऑफ यू? इट मीन्स वी हैव टू मेक another three figures. We have to make another three figures, and each figure will consist of two, one for loading, one for bending moment. Clear? All these figures should be in one separate one place. एक जगह पे तीनों चारों होने चाहिए, कैपिटल एम भी स्मॉल एम भी, तभी जाके वैल्यू आप इधर सही लिख पाओगे. क्लियर? दैट यू हैव टू फॉलो इफ यू वॉन्ट टू गेट करेक्ट रिजल्ट. अदरवाइज पॉसिबल नहीं है करेक्ट रिजल्ट पा पाना. इट्स वेरी डिफिकल्ट, गलत हो जाएगा कहीं ना कहीं. ये चीज आपको फॉलो करनी ही करनी है. क्या चीज फॉलो करनी है, क्या चीज फॉलो नहीं करनी है, समझने में आपको थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन करेंगे तो आ जाएगा. सो ये इसके लिए हो गया. नाउ स्मॉल एम डायग्राम फॉर किसके लिए बनाए? डेल 11. क्या होगा डेल 11 के लिए? कहां पे हमें निकालना है? 1 के लिए निकालना है. तो क्या करें, मोमेंट कहां पे लगाएं? पहले तो ये बना लो भाई, जो बीम है वो बना लो.
कहाँ पे यूनिट कहाँ पे लगाना चाहिए बताओ, फेयर वी हैव टू अप्लाई द यूनिट लोड कहाँ पे, ए पे और बी पे, ए पर, तो हमने लगा दिया ये ए पे लगा दिया वन, सो वी हैव सेम डायग्राम, वी विल गेट सेम डायग्राम, मिलेगा नहीं मिलेगा, वी विल हैव सेम डायग्राम, नो प्रॉब्लम, बट मेक हियर, ठीक है मेक, सो ये दिस वन, ये वन, बट दिस ऑर्डिनेट विल नॉट बी डिवाइडेड बाई ए आई बिकॉज इट इज ओनली एम डायग्राम, क्लियर, नाउ वी कैन राइट द वैल्यू ऑफ, नाउ वी कैन राइट द वैल्यू ऑफ डेल वन वन, डेल वन वन व्हाट विल बी दैट, कितना होगा वन बाय थ्री एल एस सी, सिंपल, बोथ हैज माइनस साइन सो इट विल बी प्लस प्लस वन बाय थ्री एल, एल मीन्स फाइव, ए ए मीन्स वन बाई ई, सी मीन्स वन, सो दिस इज फाइव बाई थ्री एल, और जैसे ही वैल्यू निकल आए यहां पे लिख लें इसको, इट इज फाइव बाई थ्री आई, वैसे यहां पे लिख भी लें फाइव बाई थ्री आई, क्लियर, इज इट सिंपल आर, इट इज सिंपल provided you know the step and have the patience, okay, so what we should do for next step, we should make the diagram for small m del 2 to small m del 2 1, so we will make small m for del 2 1, so make beams कहां पे लगाएं, लोड कहां पे लगाएं बताएं, where we have to apply the load, where we have to apply the load, कहां पे ए पे बी पे सी पे, कहां पे, सिंपली बी पे, क्योंकि टू पे निकालना है, डेल टू फर्स्ट लेटर इज टू, फर्स्ट लेटर इज टू, दो पे, तो दो पे क्या था, इस तरीके की चीज थी, तो हम दो पे लगाए ऐसे, ठीक है ना, इसका बेंडिंग मोमेंट हम प्लॉट कर ही चुके हैं, लेकिन फिर भी हमें करना है यहां पे सेपरेट, बताने की कोई जरूरत नहीं है कि निगेटिव आया था, इसका यही तो आया था वन, क्लियर, वैल्यू लिख लो डेल, डेल टू वन एंड इट हैज निगेटिव वैल्यू, निगेटिव वैल्यू, दिस वन निगेटिव, दिस वन निगेटिव, क्लियर, क्या होगा वैल्यू डेल टू वन, क्या होगा कैपिटल एम तो यही हुआ, स्मॉल एम ये कितना होगा वन बाई थ्री एल एस, ये ट्राइंगल कितना वन बाई थ्री एल एस ही, देखें वन बाई थ्री एल एस ही आर एनीथिंग एल्स, द प्रोडक्ट ऑफ इंटरवल इंटेग्रल विल बी आइदर वन बाई थ्री एल एस ही आर एनीथिंग एल्स, वन बाई थ्री एल एस इज करेक्ट, वन बाय सिक्स बताया था मैंने, रीजन ऑर्डिनेट्स आर नॉट एट द सेम साइड, इफ द ऑर्डिनेट्स आर एट अपोजिट साइड, सो L by 6, 1 by 6 LAC, okay? So, ये 1 by 6, L value is 5, and L हो गया, C कितना? ये 1 by EI, 1 by EI, multiply by, कितना? ये L, A, C, कितना हुआ? ये 5 by 6, EI. क्लियर सिंपल, सिमिलरली वी हैव टू फाइंड दिस वैल्यू एंड फॉर दिस वैल्यू वी नीड टू प्लॉट द
small m diagram. And we will apply unit load at where? At 3, 3 is C. Simple. At 3 and 3 is C. Okay, so make these two diagrams, one for load and one for bending moment. Okay. So अच्छा इसके लिए तो पहले से जीरो था क्या? तो क्या कुछ जरूरत है क्या? डेल 3-1 इक्वल टू जीरो. करके दिखा देता हूं कैसे जीरो होगा. इधर करके भी दिखा देता हूं आपको. हालांकि वो जीरो है, आपको करने की जरूरत नहीं है, फिर भी आप देखो समझो. यहां पे लगाया आपने वन, क्या मिला आपको? दिस वन वन, यही मिलेगा. वो भी किसका? माइनस का, माइनस का. मल्टीप्लाई करें, किससे करना है? इससे, इससे मल्टीप्लाई करना है. इसके नीचे का कुछ है क्या? नथिंग इज देयर. सो द प्रोडक्ट विल बी जीरो. नथिंग इज देयर. हियर बेंडिंग मोमेंट, बट दिस वैल्यू जीरो मल्टीप्लाइड बाय दिस, यू विल गेट, वी विल गेट जीरो वैल्यू. वी विल गेट जीरो वैल्यू. क्लियर? और हाई भी रीजनिंग भी पहले से हम यहां पे देख ही चुके थे, तो इसको कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने आपको रिप्रेजेंट कर दिया. ठीक है, इसी तरीके से हम नेक्स्ट क्या स्टेप होगा हमारा? कैलकुलेशन फॉर, क्या लिखें? कैलकुलेशन फॉर डेल, डेल वन टू, डेल टू टू, डेल थ्री टू. ठीक है, आप इसको निकालें, तब तक मैं अटेंडेंस ले लेता हूं. अच्छा, जैसे ये वैल्यू मिल जाए, डेल टू वन मिल गया, तो यहीं पे आप मार्क कर लो डेल वन टू भी. ठीक है, और यहां पे लिख भी लो क्या क्या मिल गया. डेल टू वन मिल गया 5/6 CI, ये मिल गया, और ये जीरो हो ही गया, और वन टू कहां गया? वन टू दिस, दिस इज 5/6 CI. ठीक है, तो ये हमें वन टू कैलकुलेट करने की जरूरत थी क्या? ठीक है ना, नो नीड टू कैलकुलेट. हमें केवल ये दोनों कैलकुलेट करने, डेल टू टू और डेल थ्री टू. तो हमें तो ये तो हमें मालूम ही था, पहले ही मालूम था. सो नो नीड टू कैलकुलेट दिस. डेल थ्री वन जीरो, यहां पे कुछ लगाया क्या? यहां से किससे बताऊं, यहां से या वहां से? यहां से, वहां से तो मालूम है ना जीरो कैसे हुआ. यहां से देखो इसके नीचे क्या है, कुछ है क्या? तो एम डायग्राम कितना हुआ? जीरो, है ना. एक लाख चीज में जीरो से मल्टीप्लाई करो कितना आएगा? जीरो. तो इस पोर्शन में कितना हुआ? जीरो. इसी तरीके से इधर आ जाओ, इधर कितना है? जीरो. इधर कुछ भी वैल्यू हो क्या फर्क पड़ता है? ठीक है ना, तो जीरो प्लस जीरो इज जीरो. ओके, आप लोग वैल्यू निकालो डेल टू टू, डेल थ्री टू, और ये वैल्यू निकाला है इसके बाद में टू थ्री और थ्री थ्री निकालना है. ओके, कंप्लीट ऑल दीज वैल्यूज बाय योर ओन. सिमिलरली वैल्यू ऑफ सो डेल वन टू, नो नीड टू कैलकुलेट. डेल वन टू, नो नीड टू कैलकुलेट. सो कैपिटल एम डायग्राम, ये भी चेंज होगा ना. वी विल टेक दिस डायग्राम, वी विल टेक दिस डायग्राम, राइट. सो दिस डायग्राम इज, मेक दिस डायग्राम. Make this diagram and load is acting here. So capital M diagram will be plus minus. This is M diagram and divided by EI. So this value is 1. यहाँ पे कितनी EI है?
ये आई है, ये टू आई है, लिसन प्रॉपरली, इट इज आई। तो क्या होगा, दिस ऑर्डिनेट विल डिवाइडेड बाय 1/EI, बट फॉर दिस सेगमेंट, ये यहां पे जीरो था ये, बट फॉर दिस सेगमेंट वैल्यू ऑफ मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना है, 2i, तो ऑर्डिनेट विल बी जस्ट हाफ दिस वन, एंड दिस वैल्यू विल बी कितना, 1/2i। इज इट क्लियर टू यू आर नॉट, क्लियर टू यू आर नॉट? फाइनली क्या हुआ था, फाइनली बेंडिंग मोमेंट तो हमें ये मिला, फाइनली बेंडिंग मोमेंट तो ये मिला, लेकिन बेंडिंग ये आई की वैल्यू अलग अलग होने की वजह से वन को ई से डिवाइड किया तो उतना ही हुआ, नो प्रॉब्लम। लेकिन जैसे ही वन को इस पार्ट के लिए 2 EI से डिवाइड करेंगे तो क्या हो जाएगा ऑर्डिनेट, इसके कंपेरेटिवली इसके इसकी क्या हो जाएगी, हाफ। दैट्स वाई वी विल हैव, थोड़ा सा बड़ा बना लेते हैं, दैट्स वाई वी विल हैव फॉर दिस पार्ट एंड फॉर दिस पार्ट, इस पार्ट के लिए हो गई है 1/EI और ये वाली हो गई 1/2EI, क्लियर, और बोथ विल हैव ऑफ निगेटिव साइड, क्लियर। नाउ वी कैन हैव, ये हुआ किसके लिए, m/EI, इट विल बी कॉमन टू ऑल एंड दैट विल बी कॉमन टू 3 ऑल्सो। द नेक्स्ट स्टेप इज स्मॉल m फॉर व्हाट, डेल 2 2, तो डेल 2 2 के लिए डेल 2 2 कहां पे, कौन सा फिगर पिक करें हम, ये वाला, ये वाला फिगर पिक करना, इसी में तो सारी वैल्यू है, इसको पिक किया जाए, नहीं ओ सॉरी वो तो कर ही चुके हम, इसके लिए हाँ एम डायग्राम कहां पे लगाना चाहिए, मोमेंट यूनिट 2 पे, ये यही तो होगा, क्या मिलेगा हमें, इसका बना भी चुके हैं वैसे हम 1, ये 1 ई से डिवाइड करना नहीं है, तो दैट 5 इट विल बी सेम, क्लियर। नाउ वी आर एबल टू फाइंड द वैल्यू ऑफ डेल 2 2, डेल 2 2 कितना होगा, दिस वन, दिस वन क्या है ट्राइंगल, दिस ट्राइंगल, दिस ट्राइंगल 1/3 LAC, इज इट 1/3 LAC, एंड फॉर दिस पार्ट इज इट 1/3 LAC, ऑफ कोर्स 1/3 LAC, बिकॉज ऑर्डिनेट आर एट द सेम साइड, बिकॉज ऑर्डिनेट ऑफ ट्राइंगल आर एट द सेम साइड, सो करें और बताएं कितना आएगा, डू बाय योर ओन। Do by your own, all of you should do. Value is 15/6 EI is correct value. 15/6 EI is correct value. कितने लोग आ गया सर, और लोगों को भी आना चाहिए, 1/3 LAC करना है, इट्स वेरी सिंपल, 2 सेगमेंट, इट विल कंसिस्ट ऑफ 2 सेगमेंट, हाफ 1/3 LAC, कहां से आया होगा, 1/3 इंटू एल वैल्यू इज 5 इंटू 1/EI इंटू 1 प्लस 1/3 इंटू 5 इंटू 1/2EI इंटू 1, सम कर दो, आ रहा नहीं। एंड नाउ अगला क्या है, हमें अगला क्या करना है, 3 2 के लिए, तो देन टू कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ डेल 3 2 वी नीड व्हिच वन डायग्राम, स्मॉल वन, स्मॉल एम डायग्राम फॉर डेल 3 2, सो वी हैव टू मेक स्मॉल एम डायग्राम, एंड फॉर दिस पर्पस व्हाट वी हैव टू डू,
वेयर यूनिट लोड कहां पे लगाना होगा हमें? एम फॉर डेल 3 पे दिस वन, और इसका हमें मालूम है बेंडिंग मोमेंट क्या आएगा, दिस वन एंड इट इज ऑफ निगेटिव साइन एंड इट इज ऑफ निगेटिव साइन. क्लियर? सो कितना हो जाएगा, एम डायग्राम तो वही रहेगा, ठीक है, इस वाले पार्ट का तो जीरो, इसको लिखने की जरूरत ही नहीं है. दिस वन पार्ट इस माल एम जीरो है, क्या देर इज नो नीड टू राइट, केवल इसका देख लें, ये ऑर्डिनेट किसमें बेटा, इस वाले में, स्मॉल एम डायग्राम में तो स्मॉल एम डिवाइड तो होता नहीं ईआई से, कैपिटल एम डायग्राम ही तो होता है डिवाइड. क्लियर ना? और वो हर एक के लिए कॉमन रहेगा. क्लियर बेटा? ओके सो इसके लिए केवल ये वाला पार्ट, ये ट्राइंगल है और दूसरा क्या है, दिस वन ट्राइंगल, और ऑर्डिनेट डिफरेंट डिफरेंट है, तो कितना हो जाएगा, वन बाय सिक्स एल एसी, और इधर भी जीरो, ये जीरो, इधर होने से कोई फायदा है नहीं. क्लियर? तो कितना हो गया, वन बाय सिक्स एल एसी. क्लियर? तो वी विल राइट एज क्या उनसे आइए, थ्री टू वन बाय सिक्स एल वैल्यू इज फाइव एंड वन बाय टू ई आई मल्टीप्लाई बाई वन. सो दिस कम्स टू बी 5 बाई 12, करेक्ट, 5 बाई 12 भी आई, दिस इज करेक्ट वैल्यू. सिमिलरली वी हैव, यहां पे इसको लिख भी लो, डेल 2 2 कितना आया, ये 15 बाई 6 ही आई, राइट हियर 15 बाई 6 ही आई, और ये आ गई माइनस ना बेटा, दिस इज माइनस. So this is 5 by 12 BI. और जैसे ही ये वैल्यू आ जाए आपको क्या लिख देना है, डेल 2 3. जैसे ही ये वैल्यू आ जाए देन यू हैव टू इक्वेट एज डेल 2 3 अकॉर्डिंग टू विच वन प्रिंसिपल, मैक्सवेल्स प्रिंसिपल. सो एंड राइट द वैल्यू हियर ऑल्सो, कितना होगा ये, इट इज सेम एज 5 by 12 EI. क्लियर? डेल 1 3 हमें पहले से मालूम है, क्या निकालना है, केवल डेल 3 3, फटाफट निकाल लो एक मिनट में, सो दैट अब क्वेश्चन कंप्लीट कर हो जाए. ये निकालने के बाद तो कुछ बचा नहीं इस क्वेश्चन में, कंपेटिबिलिटी में रखना है, वैल्यू कैलकुलेट करना है. ओके सो कैलकुलेशन फॉर ओनली मैं लिखूंगा डेल 3 3, क्योंकि हमें सारा मालूम है. So for Del 3-3, we have to make this one diagram, and this diagram consists of this one. So M diagram will be this value. This one. We'll have this value, okay? And value of I, ये 2i, this is I, so this is ऐसे, this one, ये हो जाएगा 1 by 2 EI, और इसके लिए क्या हो जाएगा 1 by EI. Is it clear? This is M by EI diagram, and small M diagram, यही हो जाएगा क्या? नहीं, थोड़ा सा अंतर, हाँ वन रहेगा भाई. सो दिस इज वन, तो दिस इज एम डायग्राम फॉर डेल 3 3, दिस इज ये, और इधर का जीरो. इज इट क्लियर? सो टेल मी द वैल्यू डेल 3 3, कितना करना चाहिए हमें, 1 by 3 एल एस ए, और इधर भी 1 by 3 ले सी, क्या है ना, 1 by 3 ले सी फॉर बोथ साइड, सो इट इज 1 by 3, एल वैल्यू इज 5,
1 by 2 ei multiply by 1 plus 1 by 3 into 5 into 1 by ei into 1. So it comes to be 15 by 6 ei is correct value. 15 by 6 ei. Clear? So we have calculated all deflections. And now we are in a position to write the compatibility equation. Now after calculating all these deflections, we are able in the position to write the compatibility equation. And by writing the compatibility equation, and after its solution, what we will get? We will get the value of redundant. We will get the value of redundant. X1, X2, X3, which are here MA, MB, MC. So, घर पे जाके MA, MB, MC की value आप calculate करेंगे और पूरा process इसको फिर से आपको देख लीजिएगा. अगले turn पे मैं एक question और करूँगा. इसके बाद फिर क्वेश्चन दे दूंगा और आपके लिए रहेगा. तो दोनों में अगला स्लोप डिफेक्ट वो शुरू करूंगा, डिस्प्लेसमेंट. ओके, थैंक यू.